أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورياء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط صدق الله العلي العظيم درود پڑھیے محمد و آل محمد خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد و آل محمد آفات امت موضوع کلام ہے خداوند تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ہدایت بشر کے اس منشور میں انسانوں کو جو ہدایت پیش کی ہے وہ امور بھی معین فرمائی ہے جنہیں انسان نے بجا لانا ہے اور ان امور کی نشاندہی کی ہے جنہیں ترک کرنا ہے وہ آفت کی حیثیت رکھتے ہیں آفات جو کسی شے کے وجود کو اس کے عمل کو اس کی کارکردگی کو متاثر کر دیں اور نابود کر دیں ہلاک کر دیں مہلک چیزیں آفت شمار ہوتی ہیں اگرچہ وہ مہلک چیزیں بجائے خود زندہ ہوں لیکن چونکہ کسی دوسری چیز سے ہلاکت کا باعث بنتی ہیں نابودی و خاتمے کا سبب بنتی ہیں اس وجہ سے اسے آفت کہا جاتا ہے طولانی فہرست ہے روایات میں اور خصوصاً کلام نورانی امیر المومنین علیہ السلام نے آفات کے بارے میں سب سے زیادہ آفات کو امیر المومنین علیہ السلام نے ذکر فرمایا اگرچہ قرآن مجید میں تفصیل ہے آفات کی کلام نورانی رسول اللہ میں تفصیل ہے لیکن جس ترتیب کے ساتھ امیر المومنین علیہ السلام نے قرآن و رسول اللہ کے کلام کو تدوین کر کے منظم کر کے پیش کیا ہے وہ منفرد حیثیت رکھتا ہے آفات کی اس فہرست میں وہ امور بھی ذکر کیے ہیں جو انسان کی ذات کے لیے روح کے لیے ذہن کے لیے عقل کے لیے انسانی صفات کے لیے ایک ایک صفت کے لیے آفت شمار ہوتی ہیں ان سب کو ذکر فرمایا ہے اور وہ امور جو انسان کی ذات سے ذرا وسیع تر ان کا ہلاکت کا یا ان کی عمل کا درجہ ہے ان آفات کا انہیں بھی ذکر فرمایا ہے یعنی کچھ آفات ایسے ہیں جو صرف میری ذات پر حملہ آور ہوتی ہیں اور میری ذات کو نقصان پہنچا رہی ہیں یا میری ذات کی کسی صفت کو کھا رہی ہے نقصان پہنچا رہی ہے لیکن کچھ آفات ایسی ہیں جو میری ذات سے وسیع ہے ان کا دائرہ عمل نقصان کا ان کا دائرہ وسیع تر ہے یا ایک پورے گھر کو کھا رہی ہے پورے خاندان کو کھا رہی ہے یا ایک امت کو اور ایک قوم کو وہ نابود کر رہی ہے یا ممکن ہے ایک دین یا دین کے پیروکاروں کو وہ نابود کر رہی ہے چند سال قبل ایک توفیق اللہ تعالیٰ نے عطا کی تھی اور انہی ایام عذاب میں موضوع بیان کیا تھا دینداری کی آفات
कि मौजू भी अलबत्ता तकमील नहीं हुआ, कुछ आफात जिक्र हुई और कुछ रह गई, कि दीनदारी को कैसी आफात लग जाती है। दीन की भी आफात है, दीनदारी की भी आफात है, यानी मुतदय्यन इंसान जब इंसान दीन को अपनाता है, दीन को कबूल करता है, इस अमल को भी आफत लग जाती है। लेकिन आफात का दायरा वसीतर है, कोई शय महफूज नहीं है जो आफतों की जद में ना हो या जिसके लिए अल्लाह ने आफत न बनाई हो। और जो इंसान से मरबूत है, इंसान को हुक्म दिया गया है कि तेरा फरीजा हर उस चीज को आफत से महफूज रखना है जो आफात की जद में है। अपना जिस्म तूने आफात से महफूज रखना है, अपनी हयात आफात से महफूज रखनी है, और तूने अपने दीन को आफात से महफूज रखना है, अपने घर को, रवाबित को, ताल्लुकात को, अपने जहन को, सोच को आफात से महफूज रखना है। और एक मामूरियत इंसान की यह है कि इंसान अपनी उम्मत को भी आफात से महफूज रखे, अपनी सोसाइटी को आफात से महफूज रखे। गुनगुन है आफात, उन पूरे मौजू से आशनाई जरूरी है कि ये मौजू जो फरामोश शुदा है, अतः दीनी किताबों के अंदर, दीनी महफिलों के अंदर, दीनी तालीम और ताल्लुम के निज़ाम के अंदर आफात शनासी का मौजू, जैसा गुज़श्ता शब्द आपकी खिदमत में अर्ज हुआ, फरामोश शुदा है, भूल चुके हैं हम इसको। और गैर जरूरी बहुत सारे उलूम व गैर जरूरी बहुत सारे उमूर हमारी तवज्जो का मरकज है, लेकिन आफात की पहचान और शनाख्त उसकी तरफ ध्यान नहीं है, जिसका मैंने इशारा किया भी था कि जरूरी है। अब चूंकि तालीमी इदारों में ये काम नहीं है ऐसी फैकल्टी, जबकि ये है दीन का शोबा, तो दीन ही की मजलिस में जचता है इसको बयान किया जाए, इसलिए कि दीनी रहनुमाओं ने और दीनी आलिमा ने हमें मुतवज्जे किया है इस मौजू की तरफ कि आप उम्मत को आफात से बचाएं, अपने आप को आफात से बचाएं। ये पैथोलॉजी जरूरी है ताकि हम अमराज की पहचान करें, शनाख्त करें, और फिर उस अमराज से बच सकें। हम जिसमें आज हम पूरा मुआशरा हमारा तमाम तबकात समेत गर्क हो चुका है आफात की इस बात में। एक अहम मौजू जो यहाँ शायद मुनासिब ना हो, मैं इशारा कर देता हूँ सिर्फ इस मकसद के लिए कि आप मुतवज्जे रहें कि जामियत है बात आफात में। मासूमीन ने किसी पहलू को नज़रअंदाज नहीं किया जिसकी आफात जिक्र न की हो, और उनमें सबसे ज्यादा एक चीज को नुमायां किया है वो उलमा की आफात है, कि उलमा जो निजात दहिंदा है उम्मत के, कुछ आफात उलमा को लग जाती हैं, और आफत ज़दा आलिम वो सबसे बुरी आफत खुद बन जाता है। यानी किसी कौम के अंदर एक बहुत बुरी आफत आफत ज़दा आलिम है, जिसके किरदार को, जिसके अखलाक को, जिसके नजरिए को, जिसकी अमली जिंदगी को आफतें लग चुकी हो। ये आफत ज़दा इंसान व आलिम सबसे ज़्यादा नुकसानदेह इंसान बन जाता है। चूंकि कुछ चीज़ों को बीमारी लगती है तो वो बीमारी बहुत कम अफराद तक आगे फैलती है, लेकिन अगर फर्ज कर लें कि ऐसी जगहों पर ऐसे लोगों को बीमारियां लग जाएं जिनका रोज़ाना ताल्लुक आवाम से है, और ज़्यादा उनका ताल्लुक आवाम से है, मसलन फर्ज कर लें कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट के ड्राइवरों को अगर बीमारी लग जाए तो समझो सारे शहर को बीमारी लगेगी, या अस्पताल के अमले को अगर बीमारी लग जाए तो सारे शहर को ये बीमारी लग जाएगी। इसी तरह वो तबका जिनका पब्लिक से ताल्लुकात है, ताल्लुक है, रोज़मर्रा का राबता है, जिनसे लोगों ने आना जाना है, रुजू करना है, अगर वो आफत ज़्यादा हो जाए सारे दुनिया आफत ज़्यादा हो जाएगी। इसलिए रिवायत में है कि इज़ा फ़सदल आलिम फ़सदल आलम, इज़ा फ़सदल आलिम फ़सदल आलम, जब आलिम फासिद हो जाता है पूरा जहान फासिद हो जाता है, पूरी दुनिया फासिद हो जाती है। एक आलिम के फसाद, एक गैर आलिम फासिद हो जाता है, मुमकिन है खुद भी फासिद हो, ज्यादा से ज्यादा दो चार दोस्त उसके उसकी वजह से फासिद हो जाएंगे, लेकिन आलिम अगर फासिद हो जाए पूरा जहान व पूरी दुनिया इस रिवायत के मुताबिक
फासिल हो जाती है। इसलिए ये आफात की बात बहुत मुहिम है, वो खुसूसन अहले इल्म के लिए, हौजों में पढ़ने वालों के लिए, दानिशगाहों में पढ़ने वालों के लिए, क्योंकि ये अगर फासिद हो गए सारी दुनिया फासिद हो जाएगी। उलमा के बाद दूसरी हसासियत आफात के लिहाज से हुक्मरान है, उमरा मुलूक जो लोगों पर हुकूमत करते हैं, अगर हुक्मरान फासिद हो जाए, उमरा फासिद हो जाए, तो भी पूरा जहान और पूरी दुनिया फासिद हो जाती है। फर्क ये होता है कि हुक्मरानों के फसाद से लोगों की दुनिया फासिद हो सकती है, मुमकिन है दीन बचा ले, लेकिन उलमा के फसाद से दीन और दुनिया दोनों नाबूद हो जाते हैं, वीरान हो जाते हैं। अगर एक ऐसा मुआशरा हो जहां पर फसाद इस तबके तक जा पहुंचा हो, उलमा तक फसाद सिरायत कर गया हो और दामनगीर हो गया हो, वहां ज्यादा खराबियां रोनमा होना शुरू हो जाती हैं और जाहिर है उस फसाद में दूसरे भी मुबतला हो जाते हैं। जब दूसरे उस फसाद का शिकार हो जाए तो उन्हें फसाद का असर कम हो जाता है, ये तबाहत नहीं रहती उस फसाद के अंदर। मिसाल के तौर पर अल अयाज़ु बिल्लाह, खुदा न खास्ता, अगर कोई आलिम नशा करना शुरू कर दे, नशे ही हो जाए, चर्स पिए, भांग पिए, माज़ल्लाह शराब पिए, अगर खुदा न खास्ता कोई आलिम इस आफत में मुबतला हो जाए, उसे देखकर, क्योंकि वो हुज्जत बन जाता है दूसरों के लिए, उसको नशा करते हुए देखकर दूसरे भी नशा करते हैं, मसलन आलिम दीन को तंबाकू नोशी देखकर आम लोग भी तंबाकू नोशी शुरू कर देते हैं कि ये इतनी कभी चीज व बुरी चीज नहीं है। जब एक आलिम दीन तंबाकू नोशी करता है, इसका मतलब है हम भी करें। अगर ये नशा करना शुरू कर दे और इसके साथी, इसके पैरोकार इसको देखा देखी नशे में मुबतला हो जाए, एक असर नशे का या इस अमल का ये जाहिर होगा कि नशे की कबाहत खत्म हो जाएगी। अगर आप उन लोगों को कहेंगे ये आलिम दीन इस काबिल नहीं है, इसके पीछे नमाज पढ़े क्योंकि नशा करता है, तो वो नशे ही नहीं मानते, वो कहते हैं कि ये कोई गलत काम नहीं करता, बिल्कुल ठीक काम कर रहा है, ये नशा करना ऐन इबादत कर रहा है, बेहतरीन अमल है, नशे के बावजूद बड़े तकवा की आला मंजिल पर फायज है ये इंसान। क्योंकि इसकी वजह से वो लोग भी इस आफत में मुबतला हो चुके हैं, आफत ज्यादा आफत के बारे में उनका ज़हनियत बदल जाती है, उनके नजदीक अब इसकी कवाहत खत्म हो गई है। और ये जब उमूमियत इसमें आ जाए, आम हो जाए ये बीमारी मुआशरे के अंदर, पूरी कौम को हसासियत खत्म हो जाती है इन आफात के ऊपर। इस वक्त हम मुबतला हैं हुक्मरानों के फसाद में व आफात में, कि जो बहुत खुली आफात है, हमारे हुक्मरान इस किस्म की आफात में मुबतला है जो काबिल इलाज नहीं है। जब एक मौजूद ऐसे मसलन जब कुत्ता बावला हो जाता है तो उसको इलाज नहीं किया जाता, बल्कि जिसको काटता है बावला कुत्ता उसके बारे में भी बहुत एहतियात करना पड़ती है, वो शायद ठीक हो जाए, कि बईद होता है उसका भी ठीक होना जिसको बावला कुत्ता काट ले, लेकिन कुत्ता कभी भी ठीक नहीं होता, बावला कुत्ता उसको एक इलाज होता है कि उसको गोली मार दो। कदीम से हकीमों ने, तबीबों ने, बड़े बड़ों ने यही उसका इलाज किया था कि बावला कुत्ता कभी ठीक नहीं होता, ये बावलापन उसका पागलपना कुत्ते का, एक जरासी में वायरस से कुत्ते के अंदर आ जाता है और वो नहीं मरता, यानी उसको जितनी दवाई पिलाए वो नहीं मरता बल्कि बढ़ता है, और जिस जिसको वो काटता जाता है वो जरासी वो वायरस उस इंसान के अंदर भी चला जाता है, उसे भी बावला पागल कर देता है और वो भी जहरीला हो जाता है। लिहाजा जिस इंसान को पागल कुत्ता काटे, वो इंसान किसी और को अगर काट ले तो उसके अंदर भी ट्रांसफर हो जाता है, इस तरह से मुंतकिल होता है। लिहाजा उसका इलाज ये है कि इसको खत्म कर दो, उसको मार दो। इस बावले कुत्ते का इलाज, चूंकि इतनी मोहलिक बीमारी व आफत में मुबतला हो गया है, इस सवाए मौत के इसका कोई इलाज नहीं, इसे नहीं ठीक किया जा सकता। हुक्मरान तबका जिस फसाद में मुबतला हो चुका है, उसका इलाज इस पूरे सियासी गंदगी का ढेर का खात्मा है। जब तक ये पूरा फसाद साफ नहीं होता, कोई चीज ठीक होने वाली नहीं है। इमाम खुमैनी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह जब शाह के खिलाफ तहरीक चलाई, इनकलाबी,
दीगर उलमा वो ये कहते थे कि हम किसी शाह से मुतालबे करके अपने मुतालबात मनवा लेते हैं। पहले तो मुतालबे सुनता नहीं था, वो असल मजहबी लोगों का मुतालबा सुनता नहीं था, मजहबियों का मुतालबा सुनना अपनी तोहीन समझता था। वो ये कहता था ये रजत किस्म के लोग हैं, ये पसमानदा अकबानदा और इस किस्म के तोहीनावेज अल्फाज मजहबियों के बारे में याद करता था कि ये तो इंसानियत के जबरे में शुमार नहीं होते, इनकी बात सुनना हमारी इंसल्ट है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उससे पता चला कि खुद ये तबका दबाव बढ़ा रहा है अपना, तो उसको उसने सुनना शुरू की बातें और कहा कि मुतालबे करें आपको क्या चाहिए। बहुत सारे उलमा ने मुतालबात किए उस शाह के सामने और इमाम खुमैनी को भी उन उलमा ने कहा, मशवरा दिया कि इस हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने के बजाय इससे मुतालबा करें, को इसी के जरिए से हम फायदे हासिल करें। जब ये माइल है, तैयार है हमारी बात सुनने के लिए, हम क्यों इसके खिलाफ तहरीक चलाएं। इमाम ने फरमाया कि ये इस काबिल नहीं है कि इसको मुतालबा किया जाए, क्योंकि फसाद आफत इसके सरापा में दाखिल हो चुकी है, सर से पांव तक इसके खून में, इसके रगों में, इसकी जड़ों में। इसका एक ही इलाज है इसका खात्मा, ये फासिद निजाम खत्म हो जाए। इमाम का एक मंसूबा था सिर्फ निजाम फासिद का खात्मा, फासिद निजाम से मुतालबा ये इमाम खुमैनी की तहरीक में किसी जगह शामिल नहीं था, न किया है इमाम ने। ये हमें तहरीक इमाम और फिक्र इमाम को पढ़ने की जरूरत है, क्योंकि न पढ़ने से और दूर रहने से हमें एक तो राह निजात नहीं मिलेगी, दूसरा जो सिर्फ हम अफवाहें सुनते हैं उससे गलतफहमियां ज्यादा पैदा हो सकती हैं और हो रही हैं कि इमाम खुमैनी का रास्ता मखलूक कर दिया गया दूसरे राहों से जिनको इमाम खुमैनी तस्लीम नहीं करते थे। चूंकि बाज लोग ये समझते हैं कि मुख्तलिफ मुतजाद राहों में समझौता कराना दाना ही है, मुतजाद लोगों को इकट्ठा करना, चूंकि अभी वहदत एक अच्छी चीज है, वहदत हुक्म कुरान है, हुक्म खुदा है, फरीजा है, वाजिब है वहदत मोमिनीन के अंदर, मुस्लिमीन के अंदर, बल्कि मुस्तज़फीन के अंदर वहदत वाजिब है। और वहदत तर्क करना, तफरका डालना, अभी बात से तफरका आएगी हमारी इसी बात में, एक बड़ी आफत तफरका है, तफरका हराम करार दिया है कुरान ने। लेकिन वहदत जो कुरानी मकसूद है वो वहदत मुराद है, न कि वहदत से मुराद ये है कि हम मोमिन और फासिक दोनों को एक कर दें। जिसको कुरान कहता है कि ये नहीं है, अफमन कान मोमिन कमन कान फासिका, मोमिन और फासिक एक है, मोमिन और मुनाफिक एक करना, मोमिन और काफिर को एक करना, मोमिन और मुशरिक को एक करना, ये वहदत नहीं है, ये वहदत की तोहीन है, ये वहदत के साथ मजाक उड़ाना है, ये वहदत की इंसल्ट है। इसको नहीं कहते वहदत कि मोमिन और फासिक दोनों को मिला के एक करते जाएं, आप मुतजाद राहों को एक करें। बाजू की कोशिश है नफरी बढ़ाने के लिए, मोमिनों के सफों में फासिकों को भी भर्ती करो ताकि ज्यादा नजर आए हम। तो ये गुण अगर आपने दाखिल कर दिया मोमिनों के सफों में, दुश्मन की जरूरत नहीं है। वो मोमिन जिनके सफों में फासिक और फाजिर दाखिल हो गए हो, उनको किसी दुश्मन की जरूरत नहीं है। जिस तरह इन मुसलमानों को आज किसी दुश्मन की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुसलमानों के अंदर ऐसे दुश्मन पैदा हो चुके हैं कि बाहर से अगर ना भी कोई दुश्मन हो मुसलमानों का, ये खुद अंदरूनी दुश्मन काफी है इस बात के लिए। इससे ज्यादा खतरनाक काम मुतजाद राहों को एक करना, मुतहिद करना कि जी ये भी यही कह रहे हैं, फलां भी यही कह रहे हैं। ये बात तवज्जो फरमाए खुसूस ये जवानाने अजीज, बाज़ औक़ात अकीदत से गलत फायदा उठाया जाता है, जज्बात से गलत फायदा उठाया जाता है और मजहबी जज्बों से गलत फायदा उठाया जाता है। मसलन अगर कोई आकर हमें ये कहे कि मसलन अहले बैत का रास्ता और वो लोग जो अहले बैत के रास्ते के मुखालिफ हैं, ये एक ही रास्ता है, अगर कोई कुरान पर हाथ रख कर भी कहे तो हम मानने के लिए तैयार नहीं है कि बनु उमैया का रास्ता और अहले बैत का रास्ता एक रास्ता नहीं है, बनु अब्बास और अहले बैत का रास्ता एक नहीं है, राशिदी ने हक के अहले बैत और अहले बैत का रास्ता एक, ये अलग अलग रास्ते हैं। रहो को एक न करो,
متضاد رہو تو مخالف رہو تو جن رہوں کے اندر کوئی آپس میں جوڑ دیں گے ہم ان رہوں کو ملا کر دنیا کا تأثر دیں گے یہ ایک ہو رہے ہیں یہ ایک چیز ہے. ان چیزوں کے خلاف مبارزے کی ضرورت ہے. اسی طرح افکار ہیں متضاد افکار, متضاد افکار میں وحدت پیدا کرنا کہ یہ سارے متضاد افکار ایک ہی بات کر رہے ہیں. توجہ کریں یہ علمی دنیا میں بھی یہ کام ہوا ہے اور مذہبی دنیا میں بھی ہے یہ کام کہ بعض سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا ہنر ہے یہ اچھا کام ہے جو ہم نے کیا ہے. مثلا بعض فلاسفہ نے یہ کام کیا ہے اور اپنے سے یہ بڑی خدمت کی ہے. انہوں نے دو بڑے معروف نظریے ہیں فلسفے کے اندر, ایک ارسطو کا نظریہ اور ایک افلاطون کا نظریہ ہے. دو الگ الگ مکاتب کے رہبر ہیں, ایک رہبر فلسفہ اشراف ہے اور ایک رہبر فلسفہ مشاہ ہے. ایک مشائی فلسفے کا رہبر ہے ارسطو اور ایک اشرافی فلسفے کا رہبر ہے. اور ان میں آپس میں بہت دوریاں ہیں ان دونوں فلسفوں میں, لیکن کچھ لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ ایک کر دیں ان کو, یہ ایک ہی چیز ہے. جدھر فلسفہ اشراق لے کے جا رہا ہے یہ وہی ہے جو جدھر فلسفہ مشا لے کے جا رہا ہے. نہ یہ دو الگ چیزیں ہیں, وہ کہیں اور لے کے جا رہا ہے یہ کہیں اور لے کے جا رہا ہے. آپ کو ان متضاد رہ کو ایک کرنا نہ دین کی خدمت ہے نہ انسانیت کی خدمت ہے, یہ خیانت ہے دین کے ساتھ, خیانت ہے دین کے ساتھ. اگر ہم مثلا آ کر کے جس طرح بھی کہتے ہیں بعض لوگ علی معاویہ بھائی بھائی, یہ خیانت ہے دین کے ساتھ, یہ بہت بڑا جرم ہے یہ بات کرنا, یہ خیانت ہے, بہت بڑی تاریخ کی خیانت ہے. اور یہ کام اب دوسری سطح پر بہت سارے اور بھی کر رہے ہیں, کیونکہ علوی راہ اور اب بنو امیہ کا راستہ ایک کرنا یہ بھی خیانت ہے. اب ممکن ہے وہ علی اور مثلا ابو ابن ابی سفیان کے نام سے نہ ہو کسی اور نام سے ہو, لیکن ہے یہ دور رہی. اس وقت پاکستان کے اندر جو افراتفری ہے, جو الجھن ہے, جو کنفیوژن ہے, اس کنفیوژن میں ساری راہوں کو ایک کرنا بھی آپ جو سوچتے ہیں, آتے ہیں ابھی سیاستدان پر ملتے ہیں اور آ کر کیا کہیں گے, آپ جو چاہتے ہیں ہم بھی وہیں جاتے ہیں, آپ کیا چاہتے ہیں, آپ امن و امان چاہتے ہیں ہم بھی امن و امان چاہتے ہیں, آپ کیا چاہتے ہیں یہ چاہتے ہیں ہم بھی وہی چاہتے ہیں. وہ ہمیں لگتا ہے کہ تو بالکل ہمارا اپنا ہی مذہب کا آدمی, اپنے وہی سارے مطالبات اس کے وہی ہیں, یہ خیانت ہے. یہ وہ یہ نہیں چاہتے جو آپ چاہتے ہیں, آپ وہ نہیں چاہتے جو اس کو چاہتا ہے. جب فاسق آئے, کافر آئے, مشرک آئے, متضاد راہ پر چلنے والا آدمی آئے, اس کو کیا کہو, قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. تمہارا الگ راستہ ہے, ہمارا الگ راستہ ہے. انی بری مما تعملون, ہم بری ہیں تمہارے, ہم بیزار ہیں تمہاری راہوں سے. یہ وہ راہ نہیں ہے, متضاد راہیں ایک نہیں ہے. امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے پیغام, تاریخی پیغام میں جو حجم کے لحاظ سے بہت مختصر ہے لیکن اپنے مضمون کے لحاظ سے بہت بڑا پیغام ہے, یعنی جو ہم نے ایک طالب علمانہ مطالعہ کیا امام کے افکار میں, امام کے خطبوں میں ناقص اپنے ذہن کے ساتھ, دو پیغام امام کے بہت اہم لگے جن کے اندر امام نے بہت ہی اہم ترین باتیں, جس طرح نہج البلاغہ میں ہر خطبہ بہت عالی و اہم ہے لیکن کچھ مسائل ایسے ہیں جو خطبہ شکشکیہ میں ہیں, مثلا کہ ان مسائل پر امیر المومنین بہت کم بولے ہیں. جیسے نہج البلاغہ کا تیسرا خطبہ ہے بنامی خطبہ شکشکیہ. اسی طرح امام خمینی نے بعض اوقات کم بعض موضوعات کی طرف اشارہ کیا ہے لیکن جن جگہ اشارہ کیا ہے وہ بہت اہم ہے. ان میں ایک یہی پیغام ہے جو ملت پاکستان کے نام صادر فرمایا شہید حسینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی شہادت کی مناسبت سے. اس پیغام میں امام نے بہت کوڈ میں باتیں کی ہیں اور سارے کوڈ دے دیے, بتا دیے ایک ملت کو حرکت کے لیے, بیداری کے لیے, نجات کے لیے, آگاہی کے لیے جو کچھ, یہ مبالغہ نہیں ہوگا اگر میں یاد کر دوں آپ کی خدمت میں, کہ جو کچھ ملت پاکستان کو نجات کے لیے چاہیے تھا خصوصاً تشیع پاکستان کو, اس ایک صفحے کے پروگرام میں ہر چیز کا کوڈ امام نے دے دیا آپ کو.
अब यहां के रहबरों का काम है कि उस कोड को खोलें, कोड को खोलें और बताएं अपनी मिल्लत को, उम्मत को, ये कोड है जो दिए हैं इमाम ने और इनसे हम निजात पा सकते हैं। उनमें एक जुमला ये है, एक कोड ये है इमाम का कि ये हकीकत अगर इल्मी हौजे, उलमा और दीन के मुबल्लिग उम्मतों को बताने में कामयाब हो जाते कि एक ही दीन के अंदर दो मुतजाद रास्ते नहीं हो सकते, एक ही दीन में दो मुतजाद राहें मुमकिन नहीं है। ये हकीकत अगर उलमा अपने अवाम को समझा देते, आज ये शहीद यानी शहीद हुसैनी जिंदा होता, ये कत्ल न होता। इमाम ने फरमाया कि ये शहादा के कत्ल का एक सबब क्या है, ये जो बेगुनाह हमारे अजीजान व मोमिनीन व उलमा व शख्सियात एक एक करके शहीद हो रहे हैं, इस शहादत का एक सबब ये है कि लोगों को ये बताया गया है कि ये मुतजाद रास्ते सारे दीनी रास्ते हैं, कि सारे दीनी रास्ते, यानी जो चुप है वो भी दीनी है, जो बोल रहा है वो भी दीनी है, जो सरकारी है वो भी दीनी है, जो दरबारी है वो भी दीनी है, जो खुराफी है वो भी दीनी है, जो इनकलाबी है वो भी दीनी है, जो जिधर जा रहे हैं सब दीन की तरफ जा रहे हैं। इस चीज ने दर हकीकत माहौल पैदा किया है ताकि ये बेगुनाह जाने कत्ल हो जाए। ये एक रहबर का बहुत अहम जुमला है, इसके ऊपर तजलिया तहलील होना चाहिए, सेमिनार होने चाहिए इस एक जुमले के ऊपर, इस एक जुमले के ऊपर सेमिनार होने चाहिए ताकि मिल्लत को ये कोड खोल के बताया जाए इससे क्या मुराद है, क्या कहना चाहते हैं इमाम और क्यों हो रहा है, ऐसे कौन से मुतजाद रास्ते हैं जिनको जुदा नहीं किया गया, कौन से मुतजाद रहे हैं जिनको मिला दिया गया, मखलूक कर दिया गया, कभी वहदत के नाम पर, कभी गैर वहदत के नाम पर। अब तवज्जो फरमाइए, कौन इमाम कह रहा है, जो सबसे बड़ा वहदत का अलमबरदार है, जो सबसे बड़े दाई वहदत है, वो इमाम कह रहे हैं कि एक दीन के अंदर दो मुतजाद रास्ते नहीं हो सकते, दो मुतजाद रंग नहीं हो सकती एक दीन के अंदर। अजीजा समझो रखें कि आफतजदा निजाम और उस निजाम की मुखालफत कि ये निजाम नहीं होना चाहिए, और वो कि ना हम निजाम के अंदर चले जाए, फसाद के अंदर चले जाए, ये दोनों दीनी रास्ते हैं। यानी इमाम खुमैनी जो फरमाते हैं कि मैं शाह से कोई मुतालबा नहीं रखता, कोई मुतालबा नहीं रखता, हत्ता जो जेलों में है उनकी आजादी का भी मैं इससे मुतालबा नहीं करता, जिनको सजा हो चुकी है उनकी माफी का इससे मुतालबा नहीं करता, वो जो मुश्किलात मेरे लिए है तब मैं उनके हल करने का भी इससे मुतालबा नहीं करता, क्योंकि मुतालबा करके मैं ये तायद कर दूंगा कि ये हाकिम है, हुकूमत है, और तायद हो जाएगी इसकी, मैं मुतालबा नहीं करता इससे, मैं सिर्फ ये बात करता हूं वो ये कि ये निजाम इतना फासिद है, इसमें इस्लाह की गुंजाइश नहीं, इसके खात्मे से मुश्किल हल होगी हमारी, ये इमाम का मंशूर था। लेकिन इमाम के साथ ही कुछ और बुजुर्गान थे उलमा और गैर उलमा, उनका ये नजरिया था कि ना हम मुतालबात के जरिए से कर सकते हैं, इसके अंदर जाकर बहुत सारा अपना हासिल कर सकते हैं, अपने हुकूक हासिल कर सकते हैं, और ये दोनों जगहों में दीनी राह नजर आई फिर मुश्किल ज्यादा बढ़ जाती है कि आफत जब बाज होता किसी को इतना घेर लेती है कि वो मुजस्मा फसाद बन जाता है। इस वक्त हमारा निजाम सियासी ये मुजस्मा फसाद है, ये निजाम सियासी, निजाम सियासी। अब होशियारी के साथ हम सुने आफत ज्यादा मिलत, होशियारी के साथ सुने कि क्या हो रहा है, आपने बस कोई आता है कहीं से, जैसे कल इशारा किया था कि असल में उम्मत बीमार होती है, बीमार उम्मत को तबीबों के पास, हकीमों के पास, मुआलजों के पास ले जाने के बजाय हम जिन बाबों के पास ले जाते हैं, जिन बाबा ठीक करेगा इसको, जिन बाबा फूंक मारो ये उम्मत ठीक हो जाएगी, तो फिर जब जिन बाबा का बाजार गर्म है तो हर बाबा दाखिल होता है तैयार होकर कि जब दूसरे की फूंक चलती है मेरी फूंक क्यों ना चले, तो और जमा हो मैं फूंक मारता हूं मिल्लत कल ठीक हो जाएगी। तो क्या करते हैं कि आप मसलन फर्ज कर लीजिए जो जदीद वरुद हुआ और इसमें एक बात हुई कि आप इस्लाह करें, इंतखाबाती निजाम की इस्लाह करें, तो क्या इस्लाह करें, मुनासिब नुमाइंदगियां दी जाए, मुनासिब नुमाइंदगियां दे दो। जब सिस्टम ही सारा फासिद है आपका, जब निजाम ही सारा फासिद है,
فساد مساوی تقسیم ہو، عادلانہ تقسیم ہو یا نا عادلانہ تقسیم ہو، فساد منحصر سماجیوں سے تقسیم. مثلا ایک جگہ پر فضلہ رکھا ہوا ہے، معذرت میں یہ الفاظ استعمال کر رہا ہوں، ایک جگہ پر فضلہ رکھا ہوا ہے اور اس کو تقسیم کر رہے ہیں، دوسرا آدمی اعتراض کرتا ہے کہ عدالت کے ساتھ تقسیم کرو اس کو، وہ بدالت سے تقسیم کرو، صاحب کو برابر دے دو، ہے تو گندگی ہے یہ. اس میں آپ کس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ اس کو عدالت کے ساتھ تقسیم کرو؟ نمائندگی اور متناسب کی وجہ سے ملے، مل جائے متاثر مل جائے، پھر کیا ٹھیک ہو جائے گا؟ جس سب کچھ جس کی جڑ میں فساد ہے، جس کی بنیاد میں فساد ہے، یہ فاسد تھا تو شیطان کی آمادگاہ بن گیا ہے. آج امریکہ میں اتنا پرامن نہیں ہے جتنا پاکستان میں پرامن ہے. امریکہ کے فرمان امریکہ میں اتنے زیادہ آسانی سے لاگو نہیں ہوتے جتنی آسانی سے پاکستان. آپ کسی امریکی کو کہو کہ مثلا امریکہ کا کوئی پریزیڈنٹ سے لے کر نیچے تک ملک کی انرجی کے لیے فرض کریں وہاں بلب فیوز ہو جائے کسی جگہ، وہاں بجلی اتنی نہیں جاتی، لیکن اگر ہو جائے لائن کٹ جائے اور اس کے لیے انہیں کہیں کہ یہ ٹرانسفارمر جل گیا ہے یا یہ لائن خراب ہو گئی ہے، بجلی آف ہو گئی ہے، گیس ختم ہو گئی ہے، اور اس کے لیے آپ کسی کی مدد لینا چاہتے ہیں، کسی سے خریدنا چاہتے ہیں، آپ توجہ کریں گے، روس دشمن ہے یورپ کا. روس اور یورپ کی دشمنی آپ کو معلوم ہے، پہلے نظریاتی دشمنی تھی اور آپ ان کی جو علاقائی دشمنی ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے انڈیا پاکستان ہے آپس میں، ایسے اب تعلقات دنیا میں بہت سارے ملکوں کے آپس میں ہیں جس طرح انڈیا اور پاکستان میں ہیں، کہ اچھا بھی لگتا ہے برا بھی لگتا ہے. انڈیا کے گانے اچھے لگتے ہیں اور فلمیں اچھی لگتی ہیں، باقی چیزیں بری لگتی ہیں. مثلا یہ اس قسم کی کیفیت ہے. روس اور یورپ ان کا کہتے ہیں کہ وہ آپس میں آگ اور پانی کا ساتھ ہے ان کا، لیکن یہی یورپ تمام انرجی اپنی روس سے لے رہا ہے، تمام گیس اپنی روس سے لے رہا ہے. سارا یورپ اگر آج روس بند کر دے گیس، یہ سردی سے مر جائیں گے سارے. اس وقت یورپ میں انتہائی سردی ہے، اگر ہیٹر آدھے گھنٹے کے لیے بج جائیں تو یہ آدھے یورپین جو بوڑھے بوڑھے ہیں یہ تو وہیں پر منجمد ہو کے سارے مرد. مائنس ٹیمپریچر ہے، آخر مائنس ٹیمپریچر میں آپ باور کریں، مثلا ناروے اور ان ملکوں کے اندر جا کر دیکھیں، وہاں 25-30 درجے ٹیمپریچر مائنس ہے، وہاں تو آکسیجن منجمد ہو جاتی ہے، اتنا ٹیمپریچر مائنس ہے. وہاں اگر گیس نہ ہو، ہیٹنگ نہ ہو ان کے پاس، یہ سب کچھ نہ ہو تو مر جائیں گے سارے. وہ زندہ ہے روس سے گیس لے کر، روس ان کے پڑوس میں ہے، وہاں سے گیس لیتے ہیں، مہنگی بھی لیتے ہیں، روس کے پاس ایک ہتھیار بھی ہے. اگر امریکہ یہ کام کرے، کسی یورپی ملک کو کہے، جس طرح امریکی کالونیاں ہیں یورپی ملک، کسی یورپی ملک کو کہے کہ روس سے گیس نہ خریدو، کوئی کرے گا یہ کام؟ کوئی یورپی ملک اٹلی کو کہہ دے، اسپین کو کہہ دے، فرانس کو کہہ دے، برطانیہ کو کہہ دے جو اس کا نوکر ہے، آپ بندہ نوکر ہے امریکہ کا، اس کو اگر کہہ دے تم نہ خریدو، روس سے گیس نہ خریدو، کیا آپ مانیں گے کہ وہ چھوڑ دیں گے یہ گیس؟ کہیں گے ہم تو مر جائیں گے اگر یہ گیس نہ خریدیں. لیکن دیکھیں آپ، امریکہ میں گیس نہیں بند کروا سکتا کسی کی، یورپ میں بند نہیں کروا سکتا، لیکن پاکستان میں اس نے فون کیا اور ایئرپورٹ پہنچ کے پریزیڈنٹ وہاں سے روٹ چینج کر دیا، ملالہ یاد آ گئی وہاں پر. اب توجہ کریں، یہ عوام جن کے پاس نہ بجلی، آپ تو یہاں بجلی میں رہتے ہیں، وہاں باقی ملک سارا تاریکی میں ڈوبا ہوا، سردی بھی بہت شدید، خبروں میں سنتے رہتے ہوں گے، نہ بجلی نہ گیس، اور ان عوام کو پتہ بھی ہے کہ گیس ہمارے پڑوس میں آئی ہوئی ہے اور ہمیں فری میں مل رہی ہے، یعنی وہ گیس بھی دے رہے ہیں، پائپ لائن بھی دے رہے ہیں، اور بجلی جو گیس جو ہم خرچ کریں گے اس کا بل بھی دے رہے ہیں کئی سالوں کے لیے، وہ کہہ رہے ہیں کہ بل بھی تمہارا ہم دیں گے، آپ بعد میں دینا،
लेकिन फिर भी ये नहीं। अब सियासतदान तो जो सियासी नजारे हो तो आपके सामने है, लेकिन क्या पार्लियामेंट में कोई बात हुई, किसी सूबाई असेंबली में कोई बात हुई, किसी कौमप्रस्त तंजीम ने कोई बात की, किसी वतनप्रस्त ने कोई बात की, किसी फौजी ने कोई बात की, किसी पुलिस वाले ने कोई बात की, किसी मजहबी ने कोई बात की, किसी दिफा काउंसिल ने कोई बात की, किसी इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए रोज या रात अलापने वालों ने कोई बात की, किसी ने नहीं बात की। क्योंकि आप मुल्क तबाह हो रहा है, मईशत तबाह हो रही है, माशरत तबाह हो रही है, एनर्जी का बहरान है, छोटी छोटी इंडस्ट्रियां भी मुल्क से मुंतकिल हो गई हैं, सरमायादार भाग रहे हैं और मुल्क वीरान हो चुका है, तबाह हो चुका है। आप पंजाब में और सिंध में जाकर देखें, इस वक्त जो जिम्मेदार है वो अपनी पूरी जमीन काश्त नहीं कर सकता। एक इलाके में गए हम तो उस जिम्मेदार ने कहा कि मतलब मेरे पास 100 एकड़ जमीन है, मैंने 10 एकड़ काश्त की है, 90 एकड़ काश्त नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? इसलिए कि 90 एकड़ काश्त करूं मेरा खर्चा इतना हो जाता है कि उसका 10वां हिस्सा भी मुझे वसूल नहीं होता। ये 10 एकड़ इसलिए कि मेरे घर का चूल्हा जलता रहे, बाकी 90 एकड़ मैंने छोड़ दिए क्योंकि बिजली नहीं है, मुझे डीजल पे पंप चलाना पड़ता है। डीजल पे पंप चला के अगर मैं जमीन से राम करूं तो खर्चा जो है वो आसमानों से जा लगता है, इनकम कुछ भी नहीं। आप देखिए एनर्जी के बहरान ने ज़रात को नाबूद कर दिया है। हर चीज अब बाहर से आप मंगवाएं, इंपोर्ट करें चाइना से, आप चाइना से खरीद के कचरा खुश है कि मुल्क चल रहा है चाइना की वजह से, कि चाइना की यानी जिस दुनिया में जिस जहां भी चाइना की मार्केट है जो मुल्क वो नाबूद मईशत वाला मुल्क है, उसकी मईशत नाबूद। ये आप पढ़े हुए हैं माशाल्लाह, इकोनॉमिक्स पढ़े हुए हैं और पढ़े हुए ये सारे उलूम, ये आपका मौजू है। जहां भी चाइना की मार्केट है जहां पर, समझो उस मुल्क की मईशत तबाह है, वो नाबूद है वो मुल्क जो चाइना के सहारे पर चल रहा है। आज पाकिस्तान सारी जरूरियात चाइना के सहारे चल रहा है क्योंकि निजाम इतना फासिद है, जिसका मैंने नमूना पेश किया फसाद का एक नमूना, इस हद तक फसाद है इसके अंदर कि ये शैतान अकबर इतना घुस गया है, इसके सुबह शाम के फैसलों में असरअंदाज होता है कि तुमने ये करना है ये नहीं करना, इतना अपने मुल्क में इसका होल्ड नहीं है। ये आफत ज्यादा निजाम है, आफत ज्यादा निजाम जब आफत इतनी घर कर ले उसके अंदर, उसका इलाज ये नहीं होता कि उसको ठीक करें, उसे मुतालबा करें, उसके अंदर घुस जाए हम और घुस के उसको ठीक करें। आपने दुनिया को बताना है करबला आपके पास है, हुसैनियत आपके पास है, जो हुसैनियत का वारिस है वो अमानतदार है। ये निजाम दुनिया को बताए कि यजीदियत यानी फसाद आफत ज़दा निजाम और यजीदियत का चारा सवाई नाबूदी के कोई और नहीं है, उसको खत्म करना है। जब खत्म होगी यजीदियत फिर मिल्लत भी बच सकती है, कौम भी बच सकती है और मुल्क भी बच सकता है। ये पैरवान हुसैन इब्ने अली का फरीजा है। ये हम रसूमात आज़ादारी बजा ला के और फिर कबूली की दुआई करके घर में जाके सो जाते हैं कि बहुत बड़ा कारनामा कर दिया हमने। न अजीज वन रसूमात जो अपने आज़ादारी के बजा लाइए, अपने आबा की सुन्नत पूरी की है, अभी हजरत ज़ैनब की सुन्नत पूरी करना बाकी है, अभी हुसैन अलैहिस्सलाम की सुन्नत पूरी करना बाकी है, अभी तूने रस्म बजा लाई है, रस्म नहीं शुरू की तूने करबला, रस्म नहीं बल्कि रस्म का नाम है, रस्म ज़ैनबी और रस्म हुसैनी का नाम करबला है। रस्म बजा लाकर तू कह रहे मैंने बहुत कुछ कर दिया, रस्म बजा लाकर तू अभी जन्नत का वारिस बन गया, रस्म बजा लाकर तू कहते मैंने बीवी पे बड़ा एहसान कर दिया, रस्मों के बाद अभी रस्म लेने दी है तूने। करबला रज्म का नाम है, रज्मिया आजादारी व रज्मिया हुसैनियत व रज्मिया ज़ैनबियत, जो जिसका तआरुफ भी अभी नहीं हुआ, अभी रज्म का नोहा नहीं लिखा गया, अभी रज्म का मरसिया नहीं लिखा गया, अभी रज्म का शेर नहीं लिखा गया, अभी रज्म का खुतबा नहीं लिया गया, अभी सब रज्म बजा लाई जा रही है, रज्म बाकी है अभी। ये रज्म ये उस वक्त मुश्किल हाल होगी कि जब रज्म करबला सीख जाएंगे हम, जो कौन भी रज्म करबला सीख जाए वो दरअसल फासिद निजामों से निजात पा सकती है। अभी इधर आकर हिजबुल्ला, अब बाद चीजों का तंज है, देखिए जिस तरह रहबर मुअज्जम फरमाते हैं कि इस्लाम का कार्टून, तंजिया कार्टून
जो अमरीका ने बनाया, वैसे तो बहुत तोहिना में कार्टून बनाए, लेकिन रहबर मुअज्जम फरमाते हैं कि सबसे ज्यादा इस्लाम का तोहीन आमेज तरीन कार्टून अमरीका ने बनाया है तालिबान। ये तालिबान कार्टून है इस्लाम का, तोहीन आमेज कार्टून। जितना इस कार्टून ने इस्लाम को बदनाम किया है और जग हसाई कराई है, इतना किसी चीज ने नहीं कराया। कार्टून तोहीन के लिए बनाए जाते हैं, देखते रहते ना आए रोज आपके टीवी पे भी कार्टून चलते हैं, वो मजाया प्रोग्राम जिनके अंदर कार्टून होते हैं मुतहरिक, या बस न्यूज़पेपर्स में कार्टून बनते हैं छपते हैं तोहीन के लिए या तंज के लिए, मजाक के लिए, मजाक उड़ाने के लिए। अमरीका ने इस्लाम का तोहीन आमेज तरीन कार्टून बनाया तालिबान के नाम से, और कामयाबी के साथ उसने खूब फायदा उठाया। जितना इस्लाम बदनाम हुआ इस कार्टून की वजह से, इतना किसी से बदनाम नहीं हुआ। अजीज मन, उस वक्त हम सारे बैठे रहे देखते रहे, खैर शिया तो बोलता रहा लेकिन गैर शिया ये इस जुर्म में शरीक रहे हैं, ये सारे शरीक रहे हैं, उलमा और दूसरे सब, उनकी आंखों के सामने इस्लाम का कार्टून बनता रहा। वो खुश थे, मुजाहिद बन रहे हैं, इस्लामी रियासत बन रही है, दरवेशों की स्टेट बन रही है। अभी तक बात बेजमीर यही कहते हैं उसको कि ये इस्लामी रियासत की इस्लामी इमारत का नाम देते हैं उसको, इस्लाम के कार्टून को इस्लामी इमारत, इस्लामी रियासत, इस्लामी हुकूमत का नाम देते हैं। तमाशाई बने रहे, सवाल तशैयों के कहीं से कोई आवाज, और तशैयों की भरपूर आवाज नहीं उठा सकता, पब्लिक सिर्फ बोलती थी, बाकी जिनको बोलना चाहिए था वो कुछ भी नहीं बोले, वहां नहीं आवाज उठाई उन्होंने। कार्टून न बन देते, जो लोग चुप रहे कार्टून बनने पर, तोहीन आमेज फिल्म बनने पर, वो जुर्म के शरीक है। अगर आज आप देखते हो इस्लाम का कार्टून बन गया तोहीन आमेज ये तालिबान, और आज तक उसको नुकसान पहुंचा रहे हैं, खुदा रहा इन मुकद्दसात को बचाओ। हिजबुल्लाह मुकद्दसात में से है, इस्लाम के मुकद्दसात में से है, तशैयों के मुकद्दसात में से है। हिजबुल्लाह का कार्टून न बना दे लो किसी को, कहीं भी कोई कार्टून न बनाए हिजबुल्लाह का। कार्टून क्या है कि नाम हिजबुल्लाह का रख दें और फिर हिजबुल्लाह के नाम पर आए हम और वही काम करें जो ये कार्टून जो फजलुर रहमान कर रहे हैं। फजलुर रहमानी काम हिजबुल्लाह के नाम से अंजाम दिए जाए, और ये तोहीन है हिजबुल्लाह की। ये कार्टून न बनाओ हिजबुल्लाह का, तोहीन आमेज इंसल्ट न करो हिजबुल्लाह की। हिजबुल्लाह मुकद्दसात दीन में से है, हिजबुल्लाह का तहफ्फुज हर मोमिन पर वाजिब है, हर इंसान पर वाजिब है, न करने दो ये काम। अमरीका चाहता है हर मुकद्दस चीज का कार्टून बनाए, अगर ये कार्टून बन गया और लोगों में फैल गया, लोग क्या समझेंगे? बस पाकिस्तान में नौज बिल्ला अगर कोई कार्टून हिजबुल्लाह का बन गया तो लोग तो यही कहेंगे हिजबुल्लाह यही है। जिस तरह मगरब वालों ने देखा तालिबान का कार्टून, कहा मुजाहिद इसी को कहते हैं। क्या है मुजाहिद? ये खूनखार, ये दरिंदा, ये वहशी, ये मुजाहिद, इस्लाम का ये मुजाहिद है। ये जिहाद का कार्टून बनाया गया, मुजाहिदीन का कार्टून बनाया गया। न अजीज मन, हिजबुल्लाह रजम रजम है, रजमिया ग्रोह है, रस्मी ग्रोह नहीं, रजम की हिजबुल्लाह ने, हर चीज के खिलाफ पैकार की हिजबुल्लाह ने। हिजबुल्लाह रजम है, रजमंदा है हिजबुल्लाह, रजम से यहां तक पहुंची है हिजबुल्लाह, और सारी दुनिया ने कहा कि इस रजमंदा से और इस साहिबान रजम से हम रजम छुड़वा दें। हत्ता ये ईरान के साबिक प्रेसिडेंट मोहम्मद खातमी, इस शख्स ने 8 साल, इस और इसके ग्रोह ने 8 साल पूरे कोशिश की कि हिजबुल्लाह को रजम छुड़वाकर रजम में ले आए, सियासत में ले आए। उनको कहे पार्टी बनो, सियासी इलेक्शन लड़ो, पार्लियामेंट में हुकूमत करो, ये करो, ये काम करने के पूरे 8 साल इस ग्रोह ने कोशिश की, क्योंकि ईरान का असर रसूख था उनके ऊपर, लेकिन नहीं हुआ ये काम, और खुदा ने बचाया। लेकिन ये खयानत करने जा रहे थे ये लोग, क्योंकि ये इनके दिमागों के अंदर कोई और चीज घुसी हुई थी उस वक्त, ये तकद्दस खुदा ने बचा लिया, हिजबुल्लाह का तकद्दस बचा लिया, अभी तक बाकी है। हिजबुल्लाह राजम है, राजम का नाम है। फसाद में आना ये नहीं है फरीजा, रज्म में करबला और रज्म में जैनबी, यानी यजीदियत का खात्मा, क्योंकि आफत इतनी घुस चुकी है इस निजाम के अंदर, इतनी घुस चुकी है इस निजाम के अंदर
कि आप उसको नहीं किसी तरीके से ठीक कर सकते सवाल उसके खात्मे का। ये इमाम खुमैनी की राजम थी, जिस जिसने सीखी पहले अपनी मिल्लत को सिखाई, फिर लुबरानी मिल्लत को सिखाई, फिर पाकिस्तानी मिल्लत को कोड दे दिया कि एक दीन के अंदर दो मुतजाद रास्ते नहीं हो सकते। लगो ये भी काबे को जाता है, ये भी काबे को जाता है, एक काबे को जाता है एक तुर्किस्तान को जाता है, ये दोनों मुतजाद रास्ते काबा नहीं जाते। अजीजा ये वो हकीकत है जो हमें बावर करनी और तस्दीक करनी है और इस पर ईमान लाना है। सिर्फ समाअत काफी नहीं है, अमल में तस्दीक की हद तक ले आए। मुतजाद रहो में से निकल के दुरुस्त राह कौन ले, उसके साइन मौजूद हैं, उसके कोड मौजूद हैं। इमाम खुमैनी के बाद किसी को कंफ्यूजन का हक नहीं रहता। पहले हो सकते थे कंफ्यूज, लेकिन अब क्यों कंफ्यूज है? जब इमाम ने इतना वाज़ेह रास्ता बता दिया हमें, फिर क्यों कोई मिल्लत कंफ्यूज है? और वो भी इंकलाब के जवार में कंफ्यूज मिल्लत बैठी हुई है और उसको समझ नहीं आ रही कि कौन क्या है और करना क्या है। हम ये निजाम हमारा आफत ज्यादा निजाम है, फासिद है, निजाम की बात कर रहा हूं तवज्जो फरमाई। और जो भी जाता है फसाद उसको दामनगीर हो जाता है। बाद इदारे हमारे महफूज थे, सालिम इदारे थे पाकिस्तान के अंदर, लेकिन इस फसाद में कूदे वो भी फासिद होते। ये फसाद कुछ और चीज का तकाजा करता है, ये आफात। लेकिन ये उस वक्त मुमकिन होगा जब हम इन आफात की शिनाख्त करें। क्यों ये मिल्लत नहीं बोलती? सर्दी में बैठे रहते हैं, आवाज नहीं उठाते, इसको बदलने की कोई कोशिश नहीं करते। बगैर गैस के, बगैर बिजली के बैठे हुए, घर में बैठे हुए कुड़ते रहेंगे, बिजली नहीं है, पानी नहीं है, गैस नहीं है, फला नहीं है। ये घरों में बैठ के ये तबसरे करते हैं, लेकिन इनमें शऊर नहीं है कि यूं नहीं है कि बिजली पाकिस्तान में बन ही नहीं सकती, बन सकती है, नहीं बन रही है। गैस पाकिस्तान में आई हुई है, नहीं मिल रही। पाकिस्तान के पड़ोस में आई हुई है गैस, नहीं मिल रही। सारे बहरान हल हो सकते हैं, नहीं हो रहे। ये मिल्लत सोचती नहीं है, उसके बजाय दबाल की तैयारियों में लगी हुई है कि अभी यही दबाल होने वाली है, सियासी भंगड़ा, और उसके लिए तैयारियां कर रहे हैं, घुंघरू खरीद रहे हैं, और उसके लिए लूटी बचाने के लिए सब के सब तैयारी कर रहे हैं। अब सिर्फ ये होगा कि कोई इस्लामी लूटी बचाएगा, कोई सेकुलर लूटी बचाएगा, और सब के सब है इसी एक ही मैदान के अंदर कूद रहे हैं। ये इस्लाम की तरफ जा रहे हैं, वो किसी और की तरफ जा रहा है। एक ही पार्लियामेंट में एक खुदा तक पहुंच गया है और दूसरा बस वो खुदा से दूर हो गया। फिर ये कैसे हो सकता है कि एक ही पार्लियामेंट में एक खुदा तक जा पहुंचे और एक दूर हो जाए? ये नहीं हो सकता। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनको बदलने की जरूरत है। आफत उस हद तक दामनगीर हो जाती है। अभी ये आफत ज्यादा उम्मत निजाम तो है, आफत ज्यादा है मुकम्मल तौर पर, उम्मत भी आफत ज्यादा है, लोग भी आफत ज्यादा है। हमें मुहिम इस दूसरी आफत को समझना है जो हमें लग चुकी है। अगर हम अपनी आफत दूर कर लें, बचा लें अपने आप को आफत से, हम निजाम भी बचा सकते हैं, मुल्क भी बचा सकते हैं, कौम भी बचा सकते हैं। लेकिन अगर हम ही आफत से न निकले, उस वक्त न हम आफत का तमाशा देखेंगे, हम आफत जितनी ज्यादा होगी उसमें लूडी बचाएंगे, उसमें दबाव डालेंगे। कोई खारबिरात वो मौलाना रूम वाली लूडी जो उन्होंने बताई कि पढ़ो, बयान किया हुआ ना आपके सामने, सुना हुआ ये वाक्य आपने, उस सूफी गधा लेके गया था खानका में, तो भूखे सूफियों ने गधा पका के खाया और जब पेट भरा तो उन्होंने दबाल शुरू की। सूफियों की इबादत दबाल है, वो दबाल शुरू की, बंगड़ा उन्होंने, और उस बंगड़े में जिक्र विर्द भी होता है उनका, एक बस कभी अल्लाह हो, कभी हक हो, कभी इस तरह का जिक्र होता है। लेकिन उस दिन चूंकि हफ्ते की भूख के बाद गधा मिला उन्होंने और उन्होंने खाया खूब उसके तिक्का बोटी करके और पेट भरा उन्होंने, तो उस दिन उनका विर्द जो था खर विराफ, गधा गया गधा गया, खर विराफ तो खर विराफ तो खर विराफ, ये गाते थे और नाचते थे। और ये सूफी जिसका गधा था, इसको नहीं मालूम था कि ये क्या पका हुआ है, इसका अपना गधा पका हुआ था, इसने गधा खाया, इसको भी जज्बा चढ़ा और ये भी उस दमाल में शामिल हो गया। खर विराफ तो खर विराफ तो खर विराफ। अजीज मन एशिया ए पाकिस्तान, ये जो लूडी मचने वाली है, दमाल मचने वाली है, जिसमें खर विराफ का गीत गाया जाएगा और तू भी उसमें कूदेगा, पहले गौर से देख कि किसका खर चला गया है, किसका खर, किसका गधा खाया जा चुका है, वो तेरा सब कुछ लुट गया है, सब कुछ।
तो उनके अंदर क्यों गीत गाता है वही जो उनकी जबानों पर चढ़े हुए हैं? तू क्यों उनके साथ हम कलाम हो गया? तू क्यों उनके साथ हम जबान हो गया है? तू क्यों गाने शुरू कर दिया हर बिराब तो हर बिराब? इसलिए कि वो हर तेरा था, वो तेरा नुकसान हुआ, वो तेरी बताती सारी तेरे हाथ से चली गई, वो तेरी दुनिया लुट गई है, तेरा दिल लुट गया, तेरा सब कुछ वीरान हो रहा है, तू उनके साथ क्यों हमरंग होता है? इस फासिद फसाद के लोगों के साथ, जबकि तेरे पास निजात का रास्ता मौजूद है। लेकिन आफत ज्यादा जब हो जाए जहन इंसान का, खोपड़ी इंसान की सोच व समझ इंसान की जब आफत का शिकार हो जाए, उस वक्त मुश्किल पैदा हो जाती है। आफात का जिक्र है, आफात कल मैंने एक फहरिस्त आपकी खिदमत में इशारा किया था, वो लंबी फहरिस्त है, यानी सैकड़ों हदीसें इस बारे में कि अलबत्ता मैं यहां याद कर दूं कि ये मौजू आफात शनासी का ये जारी है, हम अपने तलाब को लाभ के लिए बयान हो रहा है, इंशाल्लाह किसी मौके पर ये उमूमी हो जाए और आपकी खिदमत में आ जाए। कुछ दोस्तान जो हिम्मत करें इसको किताबी शक्ल दें या इसको किसी मुनासिब अंदाज से, क्योंकि ये हर एक की जरूरत है। आफात शनासी, ये पैथोलॉजी, ये बीमारियां पहचानना, जो दीन और कुरान हमें बता रहे हैं कि ये बीमारियां हैं तुम्हारे अंदर, कुलूब मरीज है, दिल मरीज है तुम लोगों के, अगर दिल ठीक ना हुए कुछ भी ठीक नहीं हो सकता, बंगड़े दमाल से कुछ भी नहीं बनता, पहले बीमारियां ठीक करो, बीमारियां ठीक होंगी फिर हम सही नहज पर आएंगे। अभी जो हम रस्में बजा जाके सो जाते हैं और रस्म तक आते ही नहीं है, रस्म भूल ही गए हैं, रस्म पे सारी इस्तीफा कर लिया बीमारी की वजह से किया, ये मर्ज खत्म हो जाए अगर हमसे सारी मसाइल ठीक हो जाए। उन बीमारियों में से एक बीमारी जो उम्मतों को लाहिक हो जाती है कि जब उम्मतों के अंदर कंफ्यूजन पैदा हो जाती है, सरगर्दानी व हैरत पैदा हो जाती है, सूझबूझ खत्म हो जाती है, यानी शऊर की कमी, उम्मतों के अंदर शऊर की कमी बड़ी आफत है। तमाम आफात की मां है यह आफत, शऊर की कमी। कुरान मजीद बात उम्मतों के बारे में यही कहता है, हुम ला यशकुरून, ये शऊर नहीं रखते। बातों के बारे में कहते हैं ला या लमून, इनके पास इल्म नहीं है, इनके पास टेक्नोलॉजी नहीं है, इनके पास फला नहीं है। लेकिन कुछ लोगों के बारे में कुरान फरमाता है हुम ला यशकुरून, इनके अंदर शऊर नहीं है। बेशऊरी बहुत बड़ी आफत है जो किसी कौम को दामनगीर हो जाती है। तवज्जो करेंगे, हमारी आफत यह है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर शऊर की कमी, शऊर को दुरुस्त समझ जाए हम, ये शऊर की कमी आफत है, बेशऊरी आफत है, सादलोनी व सादगी आफत है, कंफ्यूजन आफत है, ये सब मां है, इसकी वजह से सारी बाकी बीमारियां उम्मत के अंदर सिरायत कर जाती है। उम्मत का वजूद बहुत हसास होता है, नाजुक होता है। आप देखिए बात, लोग ऐसे होते हैं जो बहुत जल्द बीमारी पकड़ लेते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बस एक ही फजा में हैं सारे, लेकिन कुछ बच्चों को फौरन नजला हो जाता है, दूसरा भाई उसका ठीक ठाक है, ये हर दफा जरा सी ठंडी हवा चलती है ये बीमार हो जाता है, दूसरा बीमार नहीं होता, ये फौरन बीमार होता है। डॉक्टर के पास लेके जाते हैं, क्या कहता है कि ये बच्चा आपका, इसके अंदर कमजोरी है, इसके बदन के अंदर जो मुकावमत का निजाम है, इस मकामत का, वो जईफ है। बात चीजें कम हो जाती हैं, बात ऐसे मवाद जो इंसान के बदन की जरूरत है, जब वो कम हो जाता है इंसान का बदन जईफ हो जाता है, नातवान हो जाता है, इस नातवानी की वजह से फौरन बीमारियां इसको लग जाती हैं। ये जो आप आए दिन देखते हैं, ये बच्चों में जो टॉन्सिल्स का मसला होता है, ये बच्चे फौरन जुकाम में मुबतला हो जाते हैं, ये फौरन गला दर्द का इन्फेक्शन इनको एकदम हो जाता है, कुछ चीज की कमी आ जाती है इन्फेक्शन हो जाता है, बीमारियां बढ़ जाती हैं। इसी तरह से शऊर अगर ना हो मिल्लत के अंदर, लोगों के अंदर शऊर ना हो, बेदारी ना हो, आगही ना हो, अवेयरनेस ना हो, उस वक्त हर बीमारी लग सकती है इस कौम को, जैसा कि लग रही है, तफरका जैसी बीमारी लग सकती है, और फिरकावारियत जैसी बीमारी लग सकती है, बेहिसी जैसी बीमारी लग सकती है, बुजदिली जैसी बीमारी लग सकती है, ये बड़ी बड़ी बीमारियां जो कौमों में है। आगाज इनका बेशऊरी से होता है, जब एक कौम में शऊर की कमी आ जाती है, शऊर तालीम को नहीं कहते, इल्म नहीं है,
शऊर इल्म को नहीं कहते। हमारे यहां इल्म और शऊर मुसावी समझा जाता है कि इल्म अगर इंसान के अंदर आ जाए तो शऊर भी आ जाता है। इत्तफाकन सबसे ज्यादा तालीम याफ्ता तबका कराची में है, इस शहर में तालीम का रेशो बाकी सारे पाकिस्तान से बेहतर है। आला तालीम भी और इब्तदाई तालीम भी, दरमियानी तालीम भी कराची में, क्योंकि यहां कोई मर्दमशुमारी होती नहीं है, कोई सर्वे होता नहीं है, कोई किसी किस्म का ऐसा, क्योंकि प्लानिंग नहीं करनी, मर्दमशुमारी प्लानिंग के लिए चाहिए होती है, सर्वे प्लानिंग के लिए चाहिए होते हैं। अब प्लान हर चीज मिल जाती है, फिरकावारियत प्लांट मिल जाती है, कत्ल वगारत प्लांट मिल जाती है, हुकूमत प्लांट मिल जाती है हमें सेटअप। अभी आप ऐसे धमाल में जाएंगे खुश होने के लिए, वरना तय वहीं से होगा कि इधर किसने बनाना है। आपको ये असलम बेग का पैगाम याद होगा, इसका वो तबसरा कि पाकिस्तान में हत्ता एक मामूली अफसर भी बगैर अमरीका की अप्रूवल के नहीं हो सकता। ये फौज का आला अफसर, कमांडर इन चीफ साबका, जो आला तरीन अहदों पर रहा है और जिसको बड़ा अहम दौर दिया गया था जियालाद के बाद, जियालाद को हटाया गया रास्ते से, फिर इस शख्स को बनाया गया और इसने आकर फिर ये एग्जीक्यूटिव बना, गुलामी बना, और इसने मामला जिधर अमरीका चाहता था उधर मोड़ा रुख उनका, तो सब जानता था ये शख्स। इसने जो तबसरा किया उनका रिकॉर्ड मौजूद है, ये आप निकाल सकते हैं इसका बयान। इसने कहा कि पाकिस्तान में कोई मामूली अफसर का तबादला भी बगैर अमेरिका की अप्रूवल के मुमकिन नहीं है। जरा इन लोगों की बातें एतबार रखती है, जब इस तरह के लोग ये बात करते हैं, हकीकतन ऐसा ही है। अभी इल्म अगर शऊर होता, सबसे ज्यादा शऊर कराची में होता, और जिस कौम में शऊर होता है उसमें अमन अमान होता है, लिहाजा और अमन तरीन शहर वही होता है जिसमें तालीम सबसे ज्यादा है, जो सबसे पुरामन शहर होना चाहिए। लेकिन आज कराची शहर आप देखिए क्या नक्शा पेश कर रहा है, पढ़े लिखे लोगों का शहर, तालीम याफ्ता लोगों का शहर, जिसके अंदर हर तबका पड़ा हुआ है, शिया भी पड़ा हुआ है, सुन्नी भी पड़ा हुआ है, सियासी भी पड़ा हुआ है, दूसरा भी पड़ा हुआ है, हर तबका तालीम याफ्ता है, अक्सरियत तालीम याफ्ता लोगों की है। मैं नहीं कहता सारे पढ़े लिखे हैं, लेकिन अक्सरियत तालीम याफ्ता लोगों की है। खूब अगर इल्म शऊर होता तो इस शहर में शऊर नजर आता, इल्म तो नजर आ रहा है लेकिन शऊर नजर नहीं आ रहा। आज जितनी कत्ल वगारत कराची में है, जितनी अफरा तफरी कराची में है, जितना खौफ और हरास कराची में है, जिस कदम नाअमनी शहर कराची के अंदर है, ये बताती है कि शऊर नहीं है यहां पर, तालीम है शऊर नहीं है। इल्म अलग चीज है, शऊर अलग चीज है। इल्म पढ़ने से आ जाता है, किताबें पढ़ने से, यूनिवर्सिटी जाने से, मदरसे में जाने से, मेहनत करने से, क्लासों में हाजिर होने से इल्म आ जाता है इंसान के अंदर। चल बता, इल्म और मालूमात में भी थोड़ा सा फर्क है। हम मालूमात और इंफॉर्मेशन को इल्म समझते हैं, कि ये भी गलत है अलबत्ता। मालूमात बगैर इल्म की मालूमात इंसान जमा करे, चूंकि पाकिस्तान में रटा है, रटे से इल्म हासिल नहीं होता, मालूमात हासिल हो जाती है। आप रटा लगाएं, साइंस का रटा लगा लें, दीन का रटा लगा लें, फिजिक्स का लगा लें, हर चीज का रटा लगा लें आप, और रटा मीडियम जो पाकिस्तान में राइज है, अब कोई कहते हैं कि मेरा बेटा जो ओ लेवल में पढ़ता है, मेरा बेटा फलां मीडियम में पढ़ता है, तो ये दिल खुश करने के लिए असल में एक ही मीडियम है, रटा मीडियम। कोई इंग्लिश में रटे लगा रहा है, कोई उर्दू में रटे लगा रहा है, कोई अरबी में रटे लगा रहा है, ये दीन भी रटा लगाया हुआ है। रटा जो है वो इल्म नहीं कहलाता। रटे में दरहकीकत इंसान उस मगज के ऊपर वाले हिस्से में एक स्टोर बना लेता है रटा लगाकर, उसको इल्म नहीं कहते। लिहाजा रटे हुए रटा लगा के इम्तहान बड़े बड़े पास करके अफसर लग जाते हैं। बस वो पहले पास करें, ग्रेजुएशन करेंगे, मास्टर करेंगे, फिर उसके बाद वो जो सिविल सर्विसेज का इम्तहान होता है वो भी रटे लगा के पास कर लेंगे, सीनियर अफसर बनकर आ जाएंगे कौम के ऊपर सवार। इंतहाई बेशऊर तरीन अफसर बैठा हुआ जो कई इम्तहान पास करके आया है और नंबर इसके इतने हैं, तो रटे से तो इंसान नहीं कर सकता, ये मुश्किल है। रटा लगा के पीएचडी कर ली, घर में निजाम नहीं चला सकता, बीवी को कंट्रोल नहीं कर सकता, बच्चे नहीं संभाल सकता, क्यों? रटे से पीएचडी लगाएंगे तो रटे से तो कुछ ना इल्म हासिल होता है ना शऊर आता है। इल्म और मालूमात में फर्क है, रटे से मालूमात आती है।
इल्म, हकीकत इल्म एक अलग चीज है, इल्म एक आगाही है, एक नूर का नाम है, अल इल्म नूर, हकीकत भी यही है, नॉलेज अलग है। और ये जो इंसान रटा लगा के हासिल करता है ये इंफॉर्मेशन, ये अलग चीज है। बिलाकर पढ़ा लिखा आदमी, तालीम याफ्ता आदमी कोई ना कोई गिरह खोल लेता है अपने इल्म की मदद से। और अगर कोई ठीक काम पाकिस्तान में हो रहा है तो वो भी आलिम लोगों की तरफ से हो रहा है जिन्होंने थोड़ा बहुत पढ़ा है, रटे के साथ साथ मालूम के साथ साथ इल्म भी हासिल किया है। अगर शहर में कोई तरक्याती काम है, फर्ज करें कोई बड़ा कोई अच्छा काम हो रहा है किसी भी शोबे में, तो उस शोबे में जरूर कोई ना कोई आलिम जरूर बैठा होगा। रटे वाले उसके साथ तनख्वाह लेने के लिए बैठे हुए हैं, वो एक आध बैठा हुआ है जो सारा काम कर रहा है, एक आध आलिम भी बैठा होता है सुधारे में, इस वजह से चल रहा होता है। लेकिन शऊर इल्म से हटकर एक हिस्स का नाम है इंसान के अंदर, शऊर जिसकी मदद से इंसान तशखीस देता है, इसका काम तशखीस देना है, डिटेक्ट करना, परखना, तोलना, समझना और मुवाजना करना, मुवाजने के बाद दुरुस्त को इंतखाब करना, इसका नाम शऊर है। दो रोह में इंसान मुवाजना करके ये तशखीस दे सके कि एक गलत है और एक ठीक है। मसलन आपके सामने दो बातें होती है, किसी मीटिंग में आप चले गए, दो बातें हो रही हैं, दो बातें आपने मुवाजना किया और मुवाजना करके उनमें एक आपको पता चल गया कि ये एक बात ठीक है दूसरी गलत बात है, बस मालूम हुआ कि आपके अंदर इतनी सलाहियत है कि गलत को सही से तशखीस दे सकते हैं आप। मुवाजना का मुवाजने के लिए पहले समझना जरूरी है, उसको समझकर फिर उसको आपस में तकाबुल करना कि दोनों बातों में फर्क कहां है, क्या फर्क है इन दोनों के अंदर, और फिर उसको आपने तशखीस देकर फैसला भी कर लिया कि ये ठीक है ये गलत है, ये शऊर है। और अगर ये काम हमसे ना हो सका, हमें दोनों बातें ठीक लगती हैं, हमें दोनों बातें गलत नजर आती हैं, दो मुतजाद बातें दोनों गलत नजर आती हैं, जो दोनों ठीक नजर आती हैं, इसका मतलब है शऊर की कमी है हमारे अंदर। हम मसल आते हैं फर्ज करें मजलिस में आते हैं, एक आदमी पढ़ता है मजलिस, बड़ी पसंद आती है, बड़ी अच्छी बातें की उसने, दूसरा आता है मजलिस पढ़ने उसकी बिल्कुल उलट बात करता है, कहते हैं ये भी बहुत अच्छी बात कर रहा है, माशाल्लाह वाह वाह, ये भी बोलते, सबको वाह वाह कर देते हैं, पढ़े लिखे भी वाह वाह कर देते हैं, यानी शऊर की कमी है। तशखीस नहीं दे सकता सही और गलत बात में, मसलन एक बेशऊरी की एक अलामत यह है कि सब ठीक नजर आते हैं, सब के सब ठीक नजर आते हैं, एक बेशोरी की अलामत है, ये सब सही नजर आना शुरू हो जाए किसी भी तबके के अंदर। बस जिस तरह अहले सुन्नत को ये बता दिया गया है कि सहाबा सब के सब जिसने रसूलल्लाह को देखा है एक दफा वो गलत नहीं हो सकता, आपको कुरान कह रहा है कि सही नहीं है ये बात, जो रसूलल्लाह से मिला है जिसने रसूलल्लाह को देखा है वो ठीक है तकरियों के लोग थे, खुद कुरान कह रहा है कि इनमें थे ऐसे लोग बाद जिनकी कुरान मजम्मत कर रहा है, ये उठते बैठते थे लेकिन ये सही लोग काबिल एतमाद नहीं थे। बस ये कुरान की आयत है, ए रसूल इन जा अकुम फासिकुन बिन्नबाइन, ए रसूल अगर आपके पास कोई फासिक आदमी खबर लेकर आए फतबैनु उसकी बात ना मानो, तो ये आयत बताती है कि बस वहां फासिक भी थे, मौजूद थे उस वक्त फासिक लोग, ये वरना ये नबा कौन लेकर आया है, ये तो कोई रूमी नहीं लेके गया था, ये कोई गैर मुस्लिम तो खबर नहीं लाया था, अपने साथियों में से एक खबर लाया, और इत्तेफाकन वो कुरान में तफसीर कुरान में लिखा होता भी है कि फलां लाया था ये खबर, नाम भी लिखा होता है, कुरान उसको कह रहा है कि ये गलत खबर लाया था, रसूलल्लाह ये फासिक है इसकी बात पर भरोसा ना करें, फैसला ना करें इसकी बात पर, यानी गलत आदमी है, करप्ट आदमी है। लेकिन हम कहते हैं कि नहीं, जो भी वहां था वो सब के सब ठीक, ये बेशऊरी है। इसी तरह अगर हमें सारे गलत नजर आए, हम ये सब गलत है, फलाह तबका सारा गलत है, कोई एक भी ठीक नहीं है इनके अंदर, ये बेशऊरी है। यानी इसका मतलब है हम दो चीजों को मुवाजना करके गलत और सही में तशखीस
नहीं दे सकते। ये अफराद तफरी तार तरफ, बस कुछ ऐसे लोग हैं जो ये कहेंगे कि जैसे भी उलमा हैं ये सब के सब ठीक है, आलिम कोई गलत नहीं हो सकता, ये बेशौरी है। और ये कहना कि सब के सब उलमा गलत है, इस तबके में तो कोई आदमी ठीक होना मुमकिन ही नहीं है, हो ही नहीं सकता इस तबके में कोई ठीक आदमी हो, ये दोनों बेशौरी है, बेशौरी है। ये क्यों एक जैसे सब नजर आते हैं आप? अभी अभी कुछ कौमों के लोग एक जैसे नजर आते हैं, अब मसलन आप चाइनीज को देखें तो एक जैसे लगते हैं, कोरियन, चाइनीज, जापानीज, ये हमें एक जैसे नजर आते हैं। एक आदमी चाइना गया था, वो कह रहे थे कि हम पाकिस्तानी मसलन अलग जगह बैठ के खाना वाना खा रहे थे और वो चीन चाइनीज हमें देख के हंस रहे थे, फिर वो खाना खाते फिर हंस पड़ते हमारी तरफ देखते, तो हम समझ गए कि ये हमें देखकर हंस रहे हैं। तो हम गए उनके पास जाके, मुतरजिम था हमारे पास, उस मुतरजिम को लेके गए, उनसे पूछे हुए क्यों हंसते हो हमें देखकर, क्या वजह आपको नजर आई हंसने की? तो कहा कि जब वो गया जाके उनसे पूछा कि आप क्यों हंसते हो पाकिस्तानियों को देखकर, तो चाइनियों ने जवाब दिया कि आखिर आप सब हमें एक जैसे लगते हो, आप भी एक जैसे लगते हो, हमें समझ नहीं आती कि इतनी मुशाबियत आपके अंदर कैसे, हमें पहचानने में मुश्किल होती है आपको, इतनी शबाहत है आप लोगों के अंदर। तो इतना फर्क जब मौजूद हो और उस फर्क के बावजूद जब हमें एक दूसरे को एक जैसे नजर आए, तो ये कम शौरी है, क्यों एक जैसे नजर आते हैं? बाशऊर आदमी को दो मुतजाद चीजें एक जैसी नजर नहीं आती। कुरान मजीद ने ये इस बेशौरी की तरफ जगह जगह इशारा किया है, पूछा है आया नूर और जुलमत एक जैसी है? क्यों कुरान इतना वाज़े बदी सवाल उठा रहा है कि क्या नूर और जुलमत एक जैसे है? इसका मतलब है कि एक तबका है ऐसा मौजूद जो नूर और जुलमत को एक जैसा समझे, फर्क नहीं कर सकता नूर क्या है और जुलमत क्या है। इसलिए कुरान उसको पूछ रहा है कि बेवकूफों, क्या नूर और जुलमत एक जैसी चीज है? कुरान का यह फरमान है कि आया आमा व बसर, आमा व बसीर यानी बीना व नाबीना एक जैसे हैं। क्यों क्यों पूछ रहा है? क्योंकि कुछ वाकिफ समझते हैं एक जैसे, क्या फर्क है दोनों में, एक जैसे हैं ये दोनों। कुरान पूछ रहा है कि अब अमन का न मोमिन कमन का न फासिका, जो मोमिन है वो फासिक की तरह है, एक जैसे हैं, वो बाजू को एक जैसे नजर आते हैं, ठीक है, क्या फर्क है फासिक को मोमिन एक जैसे नजर आते हैं, ये बेशौरी है। कुरान पूछ रहा है कि वो जो जानते हैं और वो जो नहीं जानते ये एक जैसे हैं, इसलिए कि बात कहते हैं कि एक जैसे हैं, बातों को एक जैसे लगते हैं, क्या फर्क है जानने वाले में और न जानने वाले में। ये कुरान पूछ रहा है कि आया मुजाहिद और काइद ये दोनों एक जैसे हैं, वो बात कहते हैं एक जैसे हैं, बल्कि बात को मुजाहिदों पर काइदीन को तरजीह देते हैं अहले कईद के साथ। कुरान कह रहे कि ला यस्तविल काइदून मिनल मुमिनून वल मुजाहिदून, मोमिनों में से वो जो अहले कऊद हैं बैठे हुए हैं बेकार तबका, ये और मुजाहिद एक जैसे नहीं। लेकिन आप अभी आवाम में सर्वे कर लें, लोगों में सर्वे कर लें, उलमा में सर्वे कर लें, वो कहते हैं एक जैसे हैं ये दोनों, कोई फर्क नहीं है, सब उलमा है, सब में सब इमाम हवेली और दूसरों में कोई फर्क नहीं, अखिल मुजाहिद वगैरह मुजाहिद में कोई फर्क नहीं, क्यों इमाम खुमैनी की शिनाख्त नहीं हो सकी हमसे? इसलिए कि इमाम खुमैनी की शिनाख्त के लिए शऊर चाहिए, शऊर चाहिए, वरना तो नजर आते एक जैसे हैं, कुछ इनकी भी दाढ़ी उनकी भी दाढ़ी, इनका भी अमामा उनका भी अमामा, इन्होंने भी किताब पढ़ी उन्होंने भी किताब पढ़ी, इन्होंने ये तौजी लिखी उन्होंने भी तौजी लिखी, एक जैसे हैं सारे। तो कुरान पूछ रहा है कि मुजाहिद वगैरह मुजाहिद एक जैसे हैं क्या? एक जैसे हैं यानी नहीं है, शऊर की जरूरत है, शऊर वो ताकत वो कुव्वत वो हिस इंसान के अंदर अल्लाह ने रखी है कि जिसके जरिए से इंसान तशखीस देता है गलत और सही के माबेन, जिसके जरिए से इंसान तशखीस देता है
कि क्या चीज मेरे लिए मौजू है, कौम के लिए, मुल्क के लिए, और क्या ना मौजू है। फायदा व नुकसान, जरर को तशखीस देने वाली ताकत व सलाहियत, उसका नाम शऊर है। शऊर की शार से है, शार, शार यानी बाल, शार बाल को कहते हैं। वो कैसे रब क्या है शऊर का शार से, इसलिए कि शार बाल होता है, बाल बहुत बारीक होता है। बारीकी में मुहावरा व मिसाल भी बाल की ही है। जब हम किसी बारीक चीज की मिसाल देते हैं तो क्या कहते हैं, ये बाल बराबर है, बाल की तरह है। बाल को बारीकी की एक मिसाल बना लिया, तमसील है। और बाल को ढूंढना देखना मुश्किल होता है, जिसकी नजर कमजोर हो उसको एक बाल नजर, एक धागा बाल का अगर हो वो उसको नजर नहीं आता। कई बाल हो मिलकर रस्सी बनी हुई हो वो नजर आते हैं, या किसी के सर पे उगे हुए बाल नजर आते हैं, लेकिन एक बाल अगर उठा के उसके सामने लाए, अगर कमजोर नजर वाला है उसको नजर नहीं आएगा। तेज नजर चाहिए, तेज भी नजर चाहिए जो बाल ढूंढ सके। और खुसूसन ये बाल अगर गुम हो जाए, फर्ज करें आप बहुत कीमती बाल था आपका, जिनके बाल जान रहे हैं वो, उनके बाल जो एक या दो थे वो भी आखिर में गिर गए, उन्होंने रिकॉर्ड के लिए या आर्काइव में रखने के लिए संभाल लिया, यादगार आखिरी बाल गिरा है, इसको संभाल के रखे। बाहर गए, जेब से कोई चीज निकाली, बाल भी गिर गया नीचे, नीचे घास है चमन में गिर गया बाल। अब ढूंढे और बाल को ढूंढ सकते हैं, बाल को चमन भले ढूंढ सकते हैं, लेकिन कौन ढूंढेगा? बहुत तेज बीन, बहुत बारीक बीन, बहुत तेज निगाह वाला इंसान बूसे में बाल को ढूंढ लेगा, लेकिन मामूली आदमी नहीं ढूंढ सकता। तेजबीन को कहते हैं। इसी से ये इस्तलाह बनी है अकल इंसान के लिए, कि अकल अगर मोटी हो जाए, शातीर को ढूंढ लेती है, बाल को नहीं देख सकती मोटी आकल। उसको खंभा शायद नजर आ जाए, लेकिन उसको बाल नजर नहीं आता। खंभे जितनी मोटी बात करो तो फिर उसको पता चलता है ये बात हो गई है, लेकिन अगर लतीफ बात करो, बारीक बात करो, उसके पल्ले नहीं पड़ती। लेकिन जब इंसान की अकल इतनी बारीक हो, तेजबीन हो जाए, कि अगर उसके सामने लतीफ बात करो, बारीक बात करो, वो फौरन उसकी अकल पहुंच जाती है कि क्या कहा जा रहा है। शऊर उस बसीरत को कहते हैं, उस आगही को कहते हैं, उस सलाहियत को कहते हैं, कि जिसके जरिए से इंसान बाल से ज्यादा बारीक को समझ जाए, बाल से ज्यादा बारीक नुक्ते को समझ जाए, उस तशखीस देने वाली कुव्वत का नाम शऊर है। इल्म नहीं कर सकता ये काम, इल्म नहीं कर सकता। इल्म आपको फकत बताते हैं हकायक, ये दरवाजा है, ये खिड़की है, ये खंबा है, ये तार है, ये रात है, ये दिन है, ये इल्म बताता है आपको। लेकिन इनमें कौन सा बेहतर है, कौन सा बेहतर नहीं, कौन सा खूब है, कौन सा खूब नहीं, बस आप जाते हैं इल्म आपको बताते हैं, ये मार्केट में रखे हुए सारे पंखे हैं, लेकिन इनमें से कौन सा सही पंखा है, असली है, जेन्युइन है, कौन सा जाली है, ये इल्म नहीं चाहिए, इसके लिए शऊर चाहिए। इल्म आपको बताते हैं ये कंप्यूटर है, तो शऊर बताता है कि ये जो सारे एक जैसे पड़े हुए हैं ये असल में एक जैसे नहीं है। शऊर बताता है इंसान को इल्म के बाद, क्योंकि ये बारीकियां शऊर का भी कहा आता है मुशाबे चीजों में, वरना एक बहस खड़ी हुई हो और एक खंभा खड़ा हुआ हो, उनमें शऊर नहीं चाहिए, वहां पर आंख ही काफी है, उसको पता चल जाता है ये बहस है, ये खंभा है। लेकिन जब दो बहसें खड़ी हुई हैं, जब दो खंभे खड़े हुए हों, उनमें एक असली खंभा और एक गैर असली खंभा, इसके लिए शऊर की जरूरत होती है। जहां मुशाबे चीजें आ जाए, एक जैसी चीजें, एक जैसे राय आ जाए, अगर एक जगह पर खाई हो और एक जगह रोड हो, तो वहां पर न कहें कि माशाल्लाह कितना बड़ा शऊर है तुम्हारे अंदर कि तुम खाई में नहीं गए और रोड में चढ़ गए, ना इसके लिए शऊर की जरूरत नहीं है। वो कहते किसी उस्ताद ने तालिबे इल्म से सवाल किया, क्लास में पहली मुअम्मा उनके सामने पेश किया कि अगर मसलन एक दरख्त हो बहुत ऊंचा, खजूर का दरख्त हो, और खजूर के दरख्त की बिल्कुल चोटी के ऊपर एक घोंसला हो, और उस घोंसले के अंदर एक परिंदा हो जिसकी दम भाई लटक रही हो, तो बताओ वो कौन सा परिंदा हो सकता है? तो शागिर्द ने कहा कि बहस, वो परिंदा बहस है। तो उस्ताद ने उसको शाबाश दी, कहा कि शाबाश उसको जिसने तुझे
ये मतलब अकल दी है, ये बताया, शाबाश तेरे बाप को या फलां को जिसने तुझे ये बताया है। उसने कहा कि ये बाप ने नहीं बताया, खुद मैंने सोच के बताया है, ये मेरी अपनी सोच का नतीजा है। बाजों का हम ही काम करते हैं, दो मुशाबे चीजें जो बिल्कुल एक जैसी हो उनमें दुरुस्त और नादुरुस्त को समझना ये शऊर चाहिए। तवज्जो फरमाया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत है मौजूद, अब्दुल्लाह बिन मसूद रसूलुल्लाह से नकल करते हैं रिवायत कि एक दिन रसूलुल्लाह ने हम सीनियर शागिर्दों को इकट्ठा किया, रसूलुल्लाह के जो सीनियर साहबी थे कातबीन वही और इस तरह के जो हमेशा रसूलुल्लाह के साथ होते थे और दूसरे साहबा भी उनको सीनियर ही समझते थे, इन सीनियर्स को इकट्ठा किया और बैठे रेत के ऊपर दायरा में बिठाकर, और रसूलुल्लाह ने अपनी उंगली से एक रेत के ऊपर एक लाइन खींची, खत अरबी में उसके खत खत खींचा, लाइन खींची, और फिर उसके साथ ही बिल्कुल मवाजी व मुतवाजी उसके एक और लाइन खींची, बिल्कुल दो मुसावी लाइनें। अब ये उंगलियां मुसावी नहीं है, मुतवाजी नहीं है, क्योंकि मुतवाजी उसको कहते हैं जिनका दरमियानी फासला क्या हो, बराबर हो, यानी जितनी लंबी हो जाए दरमियानी फासला एक जैसा, जैसे ट्रेन की पटरी होती है, ये मुवाजी और मुतवाजी है, जहां ले जाए ये आपस में मिलेगी नहीं, एक जैसा फासला है इनका। उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह ने एक मवाजी खत खींचा या मुतवाजी खत, अब उर्दू में शायद मुतवाजी इस्तेमाल होता है ना, मवाजी होता है या मुतवाजी, मुतवाजी तेरा लम खत खींचा, और एक खत उसके इस तरफ खींचा मुतवाजी, तीन खत खींच दिए, और फिर हमें मुखातब किया यानी तमाम सीनियर्स को मुखातब करके रसूलुल्लाह ने क्या फरमाया, सुनो मेरे साथियों, मेरे शागिर्दों सुनो कि इन तीन खतूत में ये जो दरमियाना खत है ये मेरा है, ये दरमियाना खत ये मेरा खत है, ये मेरा रास्ता है, और ये जो दाएं बाएं मेरे दाएं बाएं जो मवाजी मेरे खत के दाएं बाएं जो मवाजी और मुतवाजी खतूत है ये मेरे खत नहीं है, ये शैतान के खत है, ये सुबुल शैतान है। यानी रसूलुल्लाह किस नुक्ते की तरफ तवज्जो दिला रहे हैं, रसूलुल्लाह ये नहीं फरमा रहे कि शैतान के खत मुतपाते खत है। अब थोड़ा यह आपसे मदद लेंगे हम कि खतूत की कई किस्में होती है खत की, अब अरबी में उर्दू में हर चीज को खत कहते हैं, वो जो लेटर होता है उसको भी खत कहते हैं, जो लिखा जाता है उसको भी रसमल खत कहते हैं, जो लाइन डालते हैं उसको भी खत कहते हैं, बेचारी उर्दू उसके पास अल्फाज भी नहीं है कि हर चीज को खत खत कह रहे हैं, और जो नाई बनाते हैं उसको भी खत कह रहे हैं। यहां पर खत को बरहद यदि ये लाइन लाइन है जो आप मतलब कॉपी पे डालते हैं, ये ब्लैक बोर्ड पे डालते हैं, लाइन खींचते हैं, ये खत है। इसकी किस्में हैं, खत की किस्में हैं, मुतवाजी खतूत अब आप बताते जाएंगे, मुतवाजी खतूत, मुनहनी खतूत, सीधे मुस्तकीम खतूत, मुतकाते खतूत, ये किस्में है ना खतूत की, गलत तो नहीं मैं बयान कर रहा, यानी ऐसे खतूत जो सीधे हैं, ऐसे खतूत जो मुड़ रहे हैं, गोल हैं, मुनहनी हैं, ऐसे जिनके अंदर इन्हिना है, घूम रहे हैं, ऐसे खतूत जो मुतवाजी हैं और ऐसे खतूत जो मुतकाते हैं, यानी एक खत इधर से जा रहा है, एक इधर से जा रहा है, और ये जहां पर आपस में मिल रहे हैं इनको मुतकाते कहते हैं, यानी एक दूसरे को कट कर रहे हैं, काट रहे हैं, ये मुतकाते खतूत हैं। मुखालिफ खतूत के लिए खत इधर से एक लाइन जा रही है, एक लाइन उधर से आ रही है, ये मुतकाबिल या मुतखालिफ खतूत कहलाते हैं। ये खतूत की किस्में हैं जो ज्वेलरी में आप पढ़ते हैं। रसूलुल्लाह ने यह भी कहा कि मेरी राह के मुखालिफ सहाबा को मुतवज्जे करके कहो कि देखो ये मेरा खत है, और फिर उधर से क्रॉस लगा के कहो कि ये मेरा खत नहीं है। ये भी नहीं कहा कि ये मेरा खत है और उधर से आने वाला मेरा खत नहीं, ये भी नहीं कहा, और ये भी नहीं कहा कि ये सीधा मेरा खत है और ये गोल मुनहनी मेरा खत नहीं है। ये भी नहीं कहा कि ये मेरा खत है मसलन और एक मुतकाते या गैर मुतकाते खत मुतजाद ये मेरा खत नहीं है।
بلکہ دو متوازی خطوط کھینچے، تین متوازی خطوط کھینچے کہ یہ میرا خط ہے، میرے خط کے دائیں بالکل ہو بہ میرے خط سے ملتا جلتا خط، کہ اس کا رخ بھی ادھر ہے جدھر میرے خط کا ہے، اور اس کے ہو بہ دائیں بھی بائیں بھی ایک اور خط ہے، ان کا رخ وہی ہے جدھر میرے خط کا ہے۔ ان خطوط میں تشخیص ضروری ہے، کیوں؟ چونکہ متقاطع خطوط کو اندھا بھی جان لیتا ہے کہ وہ رسول جو خطوط کے خط کے اگینسٹ آ رہا ہے یہ رسول اللہ کا خط نہیں ہو سکتا۔ رسول اللہ کے خط سے کون سا خط الجھ سکتا ہے، مشابہت ہو سکتی ہے اس کی؟ وہ جو متوازی خط ہے کہ اس کے اوپر کھڑے ہو تو منہ کدھر ہوتا ہے؟ جدھر رسول اللہ کا منہ ہے۔ رسول اللہ یہاں کھڑے ہیں، ایک آدمی ادھر کھڑا ہو جائے، ایک آدمی ادھر کھڑا ہو جائے، دائیں بائیں ہو جائے، اور یہ کیا کہیں کہ ہمارا منہ ادھر ہے جدھر رسول اللہ کا خط ہے؟ یہاں امت کو غلطی یہاں لگ سکتی ہے۔ کیوں؟ وہ کہہ سکتے کہ ان کا منہ بھی ادھر ہی ہے جدھر رسول اللہ کا خط ہے، چونکہ ان کا خط بھی ادھر ہے، رخ ادھر ہے، لیکن رسول اللہ فرماتے ہیں کہ صرف رخ ادھر ہونا کافی نہیں ہے، انہیں اسی خط پر آنا چاہیے جس خط پر میں موجود ہوں۔ عزیز عمر، انسان کو جو الجھن میں ڈالتے ہیں وہ متقاطع خطوط نہیں ہے، متضاد خطوط نہیں ہے، متوازی خطوط ہے۔ ضد ولایت فقی ولایت فقی کے لیے مشکل نہیں ہے، وہ ولایت فقی کے متوازی چلنے والا ولایت فقی کی مشکل ہے، یہ تشخیص دینا مشکل ہے۔ ورنہ ضد ولایت فقی تو ضد ولایت فقی ہے، ضد رسول ضد رسول ہے، ضد امام ضد امام ہے، اس کا راستہ متقاطع راستہ ہے۔ ضد امام کو تو ہر ایک پہچانتا ہے، لیکن جس نے عبادت کے ساتھ اپنا راستہ بنا لیا ہو اور لوگوں کو الجھن میں ڈال دیا ہو، دور سے دیکھنے والا کہتا ہے یہ بھی ادھر ہی جا رہا ہے جدھر یہ جا رہی ہے۔ عظیم عمر، متوازی خطوط انسان کو اجتماع میں ڈال دیتی ہے۔ شعور کہاں چاہیے؟ شعور متضاد راستوں کی تشخیص کے لیے نہیں چاہیے، شعور متقاطع خطوط کی تشخیص کے لیے نہیں چاہیے، وہاں علم کافی ہے۔ شعور مشابہ و متوازی و موازی و پیرلل راستوں کے لیے چاہیے۔ باشعور انسان تشخیص دے سکتا ہے ان متوازی خطوط میں سے کون سا خط اصلی دین کا خط ہے اور کون سا مشابہ خط ہے۔ امت اس وقت ان متوازی پیرلل خطوط پہ جان جا رہی ہے۔ آپ دیکھیں کتنے اسلام کے گروہ، کتنے تشیعوں کے گروہ، کتنے انقلابی گروہ، کتنے فلاں گروہ، ہر نام پر 20-20 گروہ جا رہے ہیں، اور سب ہمیں لگتے ہیں یہ مسلمان، سب ہمیں لگتے ہیں بڑے مومن، سب ہمیں لگتے ہیں انقلابی۔ یہاں شعور کی ضرورت ہے۔ اگر انسان صرف آنکھوں سے دیکھے، ابھی رسول اللہ صاحب نے یہ آفت بتائی کہ بعض لوگ ایسے ہیں جن کی عقل ان کی آنکھوں میں ہے، کچھ ایسے ہیں جن کی آنکھ ان کی عقل میں ہے۔ جن کی عقل آنکھوں میں ہے وہ متوازی خطوط کبھی بھی نہیں پہچان سکتے، ان کو سب خطوط صحیح سمت پہ جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن جن کی آنکھ ان کی عقل میں ہے انہیں ہزار متوازی خطوط بھی کھینچ دیں وہ پھر بھی خط رسول کو پہچان لیتے ہیں، خط اہل بیت کو پہچان لیتے ہیں، خط قرآن کو پہچان لیتے ہیں، خط حق کو پہچان لیتے ہیں، پھر بھی کیوں؟ ان کی آنکھ ان کی عقل میں، یعنی شعور رکھتے ہیں۔ بے شعور کون ہے؟ جن کی عقل ان کی آنکھوں میں آ گئی ہے، یعنی جس کو دیکھتے ہیں سمجھے یہی صحیح راستہ ہے۔ یہ بڑی آفت ہے، اس آفت سے نکل رہے عزیز عمر، خود نکل رہے اور امت کو نکال رہے۔ بے شعوری کی بڑی آفت جس نے پاکستان کا یہ حال کر دیا ہے۔ کیسے نکلیں گے؟ آگاہی بڑھائیں، بیداری پیدا کریں، شعور پیدا کریں، اپنا شعور بڑھائیں، سب کے سب، ہم سب، میرے سمیت سب کے سب، کوئی نہ کہے کہ میں اس وقت شعور کی بڑی اعلیٰ منزل پر ہوں، ہمارے رویے بتاتے ہیں کہ ابھی اس منزل پر نہیں ہے، ابھی وہ تشخیص ہم نے پیدا نہیں ہوئی۔ منابع شعور موجود ہیں، بصیرت کے منابع موجود ہیں، ان منابع سے کربلا قبلہ شعور ہے، یہ قبلہ عبادت ہے، کعبہ کربلا قبلہ شعور ہے، توجہ کریں۔ اسی لیے یہ فرق ہے۔ یہ ایک بزرگ کا قول تھا، میں نے پڑھا، وہی سوال جو بسا ہوگا تو انسان کے دل میں ہوتا ہے، کہیں اور مل جاتا ہے انسان کو،
एक बुजुर्गवार ने लिखा, सबसे अफजल दिन करबला में हुजूर का रोजे अरफा है। रोजे अरफा यानी नौ जिलहजा। और दूसरी तरफ से देखिए, नौ जिलहजा हज का दिन है, काबा भी होना चाहिए इंसान को, मोमिन को काबा भी हो जाता है। लेकिन रिवायात में कि सबसे बेहतरीन दिन जिस दिन इंसान अरफा करबला में हाजिर हो वो रोजे अरफा, इससे बढ़कर दिन नहीं है। करबला में हाजिरी का दिन, हाजिरी का दिन ना इसलिए कि वहां जाए, सबीले लगाए और तबरुक खाए और जो एक इज्तमा होता है और वहां से तबरुकात खरीद के फिर वापस आ जाए ना, किस लिए जाए? रोजे अरफा क्यों जाए? रोजे अरफा तो हज पे जाना चाहिए आदमी को। यहां से बात उनको गलतफहमी भी हुई है, उन्होंने गलतफहमी इसलिए सुने कि शिया करबला में हज करते हैं, यहीं से उनको गलतफहमी हुई। चूंकि ये अरफा के दिन कहते हैं कि सबसे अफजल काम यह है कि अरफा के दिन इंसान को करबला होना चाहिए। और जब आप करबला जाओगे तो मक्का नहीं जाओगे, तो उन्होंने ये कह दिया कि चूंकि इनका हज ही करबला में होता है लिहाजा इसलिए ये मक्का जाते ही नहीं। ना, शिया के यहाँ हज है करबला में, हज मक्का में ही होता है, काबा में ही होता है। और इत्तेफाकन शिया ने हज दुनिया को बताया कि क्या होता है, शिया ने बताया है। अगर शिया ना होता तो हज भी मर चुका होता है, उनके हाथ में होता, बस में होता, तो तजारत बना दी उन्होंने हज को। अभी तक अगर हज हज की शक्ल में है तो शिया की वजह से है ना। शिया करबला हज करने नहीं जाता, बल्कि हज से पहले हज के लिए, क्योंकि हज मवाकिफ़े अंबिया है, हज मकाम इब्राहिम है, मकाम इस्माइल है, मकाम हाजर है। हज बहुत बड़ी इबादत है, बहुत अजीम इबादत है। हज रजनी इबादत है, रजनी इबादत। हज वो इबादत है जिसके अंदर बकायदा मुसल्ला होना सिखाया जाता है कि तुम एक रात पूरी बैठकर मुसल्ला हो, कंकरियां जमा करो, एक वादी में लाकर हाजी को बिठा देते हैं मशर में, यहां तुझे कुछ भी नहीं करना, कोई नमाजें, कोई वर्द, कोई और काम नहीं, सिर्फ तुझे यहां मुसल्ला होने, कंकरियां जमा कर। कंकरियां जमा करके सुबह दूसरी वादी में मिला में जाना है, शैतान पर तुझे हमला करना है। किसी और इबादत में ये रिहर्सल, राजम की रिहर्सल नहीं कराई जाती, जंग की रिहर्सल नहीं करवाई जाती, मुसल्ला नहीं किया जाता, हमला नहीं करवाया जाता, मुसलसल तीन दिन बिठा के शैतान के ऊपर हमले करवाए जाते। और कुर्बानी, एक तरफ से दुश्मन पर हमला कर, दूसरी तरफ से अपनी कुर्बानी पेश कर उधर जाकर, हज इस किस्म की इबादत है। लेकिन इस तरह की इबादत को समझने के लिए शऊर की जरूरत है। अगर शऊर न हो, अगर शऊर न हो, वो कंकरियां जिनसे शैतान को मारता है उनको तबर्रुक समझ के लेकर घर आ जाता है, बीमार को टच करते हैं कि शफा मिल जाए। अगर शऊर न हो इंसान, अगर शऊर न हो, हजार बहाने करके, हीले करके हज के आकाम खराब करके आ जाता है। इसलिए हमें कहा गया कि पहले करबला जाओ और रोजे अरफा करबला जाओ, ताकि तुम्हें यह पता चल चुकी सैयद शुहदा ने रोजे अरफा इहराम खोले और करबला आ गए, कि करबला में काबा के गेट तवाफ करने से पहले तुम और करबला में शऊर लेकर जाओ, फिर हज करो, फिर तवाफ काबा करो, फिर तुम्हें मालूम हो जाएगा कि तवाफ की हिकमत क्या है, फिर मकाम इब्राहिम पे खड़े होने का मादा मालूम हो जाएगा, फिर सफा और मरवा में दौड़ का मादा तुम्हें मालूम हो जाएगा, और फिर मकाम इस्माइल में आना तुम्हें मालूम हो जाएगा, फिर जबजब और कुर्बानियों कंकरियों का तुम्हें फलसफा मालूम हो जाएगा। लेकिन अगर करबला न गए और सीधे हज करके वापस आ गए, ये रस्म बजा ला के आए हो, हज करके नहीं आए हो, तुम करबला से शऊर मिलता है इंसान को, इसलिए करबला का लफ किया गया है। करबला किबला एक शऊर है। लेकिन ऐसे लोग करबला भी काबा की तरह जाए और एक तवाफ करके और जिक्र करके और विर्द करके और फिर वापस आ जाए, रो के वापस आ जाए, ना शऊर लेकर आ रहे हैं। जब गए थे किसी और हालत में, जब लौट कर आओ तो किसी और हालत में लौट करो। करबला जाकर वापस हो तो तुम्हें हज का माना समझ में आ जाए, करबला जाकर वापस हो तुम्हें आजादारी का माना समझ में आ जाए, करबला जाकर जब लौट कर आओ तुम्हें हर हकीकत वाजे हो जाए कि करबला शऊर का नाम है। चूंकि सैयद शुहदा ने
करबला की पैकार में रज़म ने बेशऊर उम्मत के शऊर को जगाया। वो जो शऊर खो बैठी थी, जो बिल्कुल नामालूम को बेहिस हो बैठी थी, उसके शऊर को झंझोड़ा, शऊर को जगाया। वह क़यामत तक करबला शऊर को झंझोड़ती रहेगी। लेकिन करबला के लिए आजादारी को उस शऊर की अलामत बनाना है, क्योंकि आजादारी तसलसुल करबला है। ये मजालिस, ये मुसाइब, ये अजाब, ये सब कुछ दर हकीकत करबला के शऊर को आम करने का जरिया है, शऊर करबला फैलाने का जरिया है अभी जबर। और जब बशरियत के अंदर ये शऊर आ जाएगा, इस किबला शऊर से शऊर दुनिया तक पहुंचेगा, फिर आप देखिए उस मकाम तक इंसान पहुंच जाएगा जहां दीन पहुंचाना चाहता है, मुसलमान पहुंच जाएगा जहां दीन पहुंचाना चाहता है। सैयद शहदा ने ये शऊर जगाने के लिए बहुत सरमाया रसूलुल्लाह के खानदान का पेश किया, अपनी तमाम आल आकर खुदा की राह में पेश कर दी कि इस मिल्लत के अंदर ये शऊर बेदार हो, हर चीज पेश कर दी, भाई पेश कर दिया, बेटा पेश कर दिया, बहनों के पर्दे पेश कर दिए, बीवियों के पर्दे पेश कर दिए, सब कुछ राह खुदा ने सैयद शहदा अलैहि सलाम ने पेश कर दिया। अजीजा, वो कीमती तरीन सरमाया हुसैन अलैहि सलाम का, जो बसात हुसैन में सबसे आला सरमाया, वो हुसैन का वो अली जिसका नाम अली अकबर था, किस सखावत के साथ हुसैन अलैहि सलाम ने इस अली को खुदा के बारगाह में पेश कर दिया। अर्ज किया था कि तीन अली थे हुसैन अलैहि सलाम, अली अकबर, अली औसत वो अली असगर। ये अली जब आए इमाम अलैहि सलाम की बारगाह में इज़्न जिहाद लेने के लिए, अब यहां हम सुनते हैं बार बार के इमाम अलैहि सलाम ने इज़्न नहीं दिया बेटे को, ना सैयद शहदा ने हर शहीद को, हर मुजाहिद को करबला में मशवरा दिया कि आप मत जाओ, आपके लिए जाना जरूरी है, आप चाहो तो करबला से निकल के जा सकते हो। हत्ता अपने भाई कबर बनी हाशिम ने फरमाया, ए अब्बास आप जा सकते हो, लेकिन सिर्फ एक मुजाहिद को करबला में नहीं कहा कि आप भी जा सकते हो, अली अकबर को नहीं कहा कि आप जा सकते हो। जब जनाब अली अकबर आए इस जिहाद मांगने के लिए, सैयद शहदा ने फरमाया मैं सुबह से मुंतजर था कि शबीह रसूल कब आता है, मेरा अली अकबर कब आता। और जब जनाब अली अकबर आए, बाबा ने इजाजत दे दी, लेकिन साथ फरमाया पहले खयाम में जाकर बीवियों से विदा हो। जनाब अली अकबर जाते हैं खेमों में एक अजीब चेहरे के साथ, खिला हुआ चेहरा, तबस्सुम के साथ, चेहरे पे सुर्खी दौड़ गई। जब जाते हैं खेमों के अंदर और अपनी फूफी से कुछ अर्ज करना चाहते हैं, ये बताना चाहते हैं, जनाब जैनब अलिया फरमाती है अकबर मुझे मालूम हो गया, तेरे तबस्सुम से मुझे मालूम हो गया है, तुझे बशारत मिल गई है। फरमाते हैं हर फूफी अम्मा मुझे इसने जिहाद मिल गया, इसने शहादत मिल गई। बीबी ने तमाम बीबियों को इकट्ठा किया और फरमाया शबीह रसूल की आखिरी ज़ियारत कर लो। बीबियां इकट्ठी हुई, इकट्ठी होकर जनाब अली अकबर को आग बुखार के अंदर, फरियादों के अंदर, गिरिया के अंदर जनाब अली अकबर को विदा किया बीबियों ने। जब जनाब अली अकबर आए बाबा के पास, ये करबला में तनहा मुजाहिद है कि सैयद शहदा ने जैसे खुद घोड़े पर सवार किया, बाकी सबको जनाब अब्बास सवार करते थे, लेकिन अली अकबर को अपने हाथ से तैयार किया। पहले अपने हाथ से दस्तार बांधी, फिर अपने हाथ से फौज रखा, फिर अपने हाथ से जिरा पहनाई, शमशीर हमायल की, नेजा थमाया और फिर लगाम पकड़ के खड़े हो गए। अकबर हर रोज मैं घोड़े पे बैठता था, आप लगाम थामते थे, ऐ मेरा बेटा आज बाबा लगाम पकड़ता है, तू सवार हो जा। जनाब अली अकबर सवार हो जाते हैं। सवार होने के बाद चंद कदम चलते हैं, मक्कल में इमाम अलैहि सलाम साथ चलते हैं। जनाब अली अकबर मुतवज्जे होते हैं कि बाबा चलते हुए साथ आ रहे हैं। वापस मुड़ के क्या फरमाते हैं, बाबा क्या मेरा जाना सख्त लग रहा है, नागवार लग रहा है बेटे का जाना। जनाब सैयद शहदा क्या फरमाते हैं,
अकबर तेरा ज्यादा जवान ना जवान कितना ज्यादा मेरे बेटे तू मेरे रसूल की शबी है, तू अकबर हो अकबर रसूल है। मैं जब तुझे देखता हूँ तो ज्यादा से रसूल कर लेता हूँ। बेटा जब तक मेरी जगहों से मौजूद नहीं हो जाता जब मैं तुझे अपनी सूरत दिखाता जाऊँ, मैं तेरी हसीन सूरत को देखता जाऊँ, उसके बाद मेरे दुशहदा बैठ जाते हैं, जनाबे अकबर को रवाना करते हैं, जनाबे अकबर रवाना बैठाते हैं, जंग करते हैं, जंग के दौरान भी जंग छोड़कर वापस आ जाते हैं। सैयद शहजाद ने देखा कि बेटा वापस आ रहे, उसके पूछा बेटा क्यों वापस आ गए? जनाब अकबर फरमाते हैं बाबा ये लिबास लगता है जंग के लिबास, खौफ गर्म हो गया, ये जरा गर्म हो गई, गर्मी की शिद्दत है मेरा गला खुश हो गया है, जब लड़ने में बीमारी हो रही है, अगर दो घूट पानी मिल जाए ऐसी जंग लड़की बाबा की संख्या आ जाए। उस वक्त बड़ी मजबूरियत के साथ आसमान की तरफ देखकर क्या कहा, अरे अल्लाह इस आदर जरूरत में जवाब देखा आखिरी वक्त में जो मैं पानी मांग रहा है, लेकिन बाबा के पास पानी नहीं, उसने के पास पानी नहीं है। सैयद शहजाद ने सवाल में क्या किया, फरमाया बेटा अपनी जबान के बारे में भी लोग बताए, जरा मेरे लोगों को जबान बता दी बाबा की भी जरूरत फौरन बाहर बता दी, और जो आपको सुने तो बाबा आपके जमा से मजबूर कर सकते हैं। सैयद शहजाद ने अपनी मुश्किल बताई और जरा मेरे लोगों को मुख्य रखी और फरमाया बेटा जा हमारे मोहन से बाबा अली को मुस्कर कर दे, तू अजीब साथियों के रिश्ते आएगा बेटे को रवाना करके सही करना उनको बात करने लगे। अली अकबर ने जब शुरू कर दी कि अपने अली अकबर की तकदीर बुलाई गई थी, हर बात करने पर अल्लाह अकबर की तकदीर लगा दे, उनके मुतमिन हो जाते कि अली अकबर बोलता है, लेकिन अगर उनके सबको तकदीर की आवाज अगर मदद नहीं अपने الظالمين فالطيار من الذي لدغموا يمون قلب بيد خالبون